webinar. I think I'm very dark. Let me just quickly fix. Okay, thank you very much. It's wonderful of you to join us. This is the first in a series. Mute your mics when you are not speaking. Let the speakers. You can raise your. Please, can you switch your mute your mic? And you can raise your hand. We'll let everybody speak. In this webinar, I have to thank Amir Durrani. Amir Durrani put it together. Amir Durrani arranged it. He's the mastermind of this webinar. And I think it's very important to give him a vote of thanks. So everybody, please thank Amir Durrani. As I told you, our purpose is really to create knowledge. We are not out to play politics. We are not competing with Hamid Mir. And we want to bring leaders like yourself directly to the university students and to the economist faculty or the economist community so that people can begin to think of these real issues that somehow we ignore and we leave to the donors. So PID is trying to take the agenda back from the donors and do it ourselves and not leave it to the donors. The topic today, as I said, Amir Durrani arranged it. So the topic today is the 10th National Finance Commission Award, Improving Lives of Citizens and Strengthening the Federation. This Finance Commission Award, the NFC, always haunts us, as everybody knows. And somehow our politicians, as well as other leaders, seem to be incapable of arriving at a good solution. We had the 7th and now we are having the 10th. In between, there were no awards. And somehow the Constitution wants an award every 5th year, but we can't make it. But I won't go into this. I will bring in Amir Durrani to lay out the issues. Then I will give, we've got a very good bunch of speakers. We've got Nasir Iqbal from PID. We've got Nurul Haq Baloch, the Finance Secretary of Balochistan. We've got Amir Durrani, of course. He's the President of Re-Energia, an entrepreneur, a former world banker. We've got Ali Khizr, who's from the Business Recorder. You know him well, he writes a lot. Then we've got Hassan Khawar, another very important writer who writes regularly in the Tribune and is well known in policy circles. And then we've got Javed Majid, Member Advisory Board of the CGSS. And then we've got Shoaib Jumali, also has written a couple of papers on this. So we've got a big panel. I would urge all of you to try and be as short as possible. Don't repeat each other. Give us some new information. Once we've done the panel, then we'll go into question and answer from the audience. So Amir, can you start? Can you lead, please? And give us the issues, and then everybody else can build on what you've said. Thank you. Thank you very much, Nadeem Saab. And again, thank you for your words of praise and really recognizing it was not my doing. And I thank PID, and I thank BCPP, and I thank CGSS for helping organize, which I hope is the first of such discussions. Because I think this is a topic that has just not been met with enough analytical work as it deserves. Because it's really, at the end of the day, at the end of the firing line is the citizen. And I think that if you allow me, I have put together a slide which I hope covers, hopefully, just the key issues. And, you know, obviously there are many more, because then I think some of them Jawad will cover, some Ali Khizr will cover. So everyone has their own lens onto what it is they think the NFC debate should be about. So without further ado, please confirm that everybody can see my screen so I can start. Yep. Excellent. So essentially this whole debate and the idea of it comes from, and I do also have to acknowledge two other people. This is Guntur Sujiarto, and he's an Indonesian economist you know very well. He's no longer with us in Pakistan, but he's now serving somewhere in Central Asia. And also one of my colleagues who is also, and I mean his PhD is from PID,
is Dr. Tehsin, and he's about to receive it. But I think the idea was essentially to make sure the more people talk about provinces breaking away, I think we wanted to bring this debate in and talk about provinces actually strengthening the federation and how to go about it. The rethinking itself, and I'm going to remove some of the screen from this so you can see this better. I will also try and move this. Yeah, that's better. Okay. If anybody has any problems, let me know. So basically, rethinking NFC, the time is now, and we wanted to talk about this because of many things. The revenue opportunities at federal level because of COVID, post-COVID strategies are going down. The last two NFCs, as Nadeem Saab, you very rightly said, have been inconclusive. Geopolitical challenges, despite the pandemic, don't seem to be abating in the near future. And I think from an internal standpoint, we're going to talk a little bit about, is Pakistan developing homogeneously or at least to an extent that what we would call equitably? How is fragility, how is the fiscal efficiency of all the spending that is being sort of given to the provinces? We'll talk a little bit about what are the opportunities at provincial and sub-provincial level and actually talk a little bit about the outcomes. My slides seem to be stuck. Okay. So I want to talk a little bit about the historical timeline, because I think even yesterday I was talking to someone in Geo, and I just want everyone to be reminded how far back this goes. This goes back to the Raisman Awards, 1952. We've tried to assemble, just for a quick sort of preview, as to what was these awards and what were the percentages given to the various. And as you can see, up until the second award, which ended in 69, what was the West Pakistan unit was receiving about 54%, and the only thing this came from the federal kitty was based on the income tax. But I think in this next slide, which basically summarizes this even further, for basically what we inherited before the Raisman Award was the Namer Award from the Unionist government, and then so basically that's what went into. Your slide does not move. Can you not see the slide? I can see only your first slide, not the second and third. Only the first slide is visible. Okay, let me just try this. Can everybody see a slide that says timeline checklist of components? Yep, that's better. Yeah. Excellent, excellent. So please do warn me if you don't see it, because I'm going to run through this pretty fast. So essentially what this does, the key message here is that somehow provinces always have received a share. It has just depended, the amount of which has depended on what is in the kitty that is divisible. So as you can see, the divisible kitty really started expanding, I think, post Ziaul Haq, and we can see the result, net results, and we can talk about later. But essentially, as we stand today, and I hope the slide moves. So as we stand today, we can see that what's in the kitty, which we call the vertical distribution, is income tax, wealth tax, capital gains tax, goods and sales tax, et cetera, and obviously the customs duty. The horizontal distribution is how is it distributed. As you can see, there are four parameters that are currently used, which I think everybody is very familiar of. The new parameters that were recently included, I mean recent meaning the 7th and 6th, or inverse population density and the ability to collect revenue, which has not really provided much impetus, and we will talk about it. But as overall, as we stand by the last award, about 51% used to go to Punjab, 9% to Balochistan, and 15% to KP, and 25% to Sindh. So outcomes of the NFC, are the slides moving? Can everyone see? Absolutely, thank you. So basically, the outcomes of the NFC, and I think it's important, and this is really how I want to present and start the debate, is realistically, what are the outcomes? So all this money collected, spent, given to the provinces for further spending, what has it resulted in over the years? So if you look at data from the last PSLM, you can see that basically there is a lot of inter-district disparity. Now, there could be multiple reasons for it, but one core reason that I want to posit is the fact that, the NFC award is not really... Assalamu alaikum, your voice is too slow to be heard. Can you hear me better now? I can hear fine. Okay.
Okay. So the answer is the first thing, and I want everyone to understand this, that the reddish provinces, sorry, districts, and this is district level data, are essentially those that are lagging behind. The greens are basically the ones that you can really say somewhat developed by any norm definition. So there is a high level of disparity. So the next thing, and this is good news, is if you start looking at convergence rates, yes, the districts are all progressing. So one day they will all be green. But the point is that Abaran will need, at current rates of disbursement, something like 600 years, and Ziyarat would need 6. And, you know, somebody, so there's a huge amount of discussion around what are we spending and how are we spending and what are the results that we're getting out of it. Now, what are the reasons for this inter-district disparity? And I think this is important. So we believe that this is about the budgetary allocations are inequitable. The spending of these allocations once made is inefficient. There is a disparity in the endowments of the districts themselves, which means that, you know, where you give money to spend, what are those made up of? There is variation in social capital across Pakistan. And there's a high level of fragile law and order. So the fragility conditions relating to security and justice also vary hugely across Pakistan. So I'm just going to give you in 3 slides the summary of it all. So if you look at what the districts are endowed with, you will see a kind of an inverse relationship between endowed districts versus what the social outcomes have taken place. So apparently, you know, we are not very able or we've not been very successful at cultivating inherent endowments of districts. The development of social capital is also, again, inversely, sometimes not really correlated, but it's an interesting thing that you know, given all this, this is what development of social capital is also kind of inversely proportional to the social outcomes of these districts. If we go into fragility, again, here, the question mark and fragility data, as you know, is difficult to combine and find and sort of assemble at district level. But it's also quite apparent that, you know, there's a question mark. Does more developed mean more fragile or vice versa? But I think the answer here is slightly less clear. Then the last slide on this is spending. So if you, assuming that you're giving to provinces based on your four variable formula, but then this is what the provinces, the district level efficiencies. And as you can see, there is a correlation to some extent about districts being better, having better social outcomes and how efficient they are in actually spending. So the question then falls to us is, has the NFC been justified? The questions therefore arise at multiple layers. But ultimately, the final picture that you see is this. And this is really what rattles the chains of both politicians and people who are trying to look at this, that, oh, no, you gave less to Balochistan, and therefore 46% of Balochistan is really laggard, et cetera, et cetera. But, you know, we'll just leave it here and we'll talk a little bit more. So question is, but why are provinces not pulling their weight? Because the revenue effort also has not improved much since the 18th Amendment. If you believe the last figures, you will see that the total provincial effort, and I may have some figures that are slightly dated, but, you know, not more than 9%. I think this is the number of the total revenue collected is the revenue effort of the provinces, which is, I think, essentially quite cruel. Now, looking at local revenues, so essentially one of the things I want to posit on the table is, do we want to take in the discussion of the National Finance Commission on the 10th discussion, do we want to talk more about localizing revenue collection and therefore also allowing local expenditures? Because if you look globally at some of the models, and I don't want to waste time, but you all have these presentations, it's basically, you know, we mimic to some extent the US. And if you look at how US does its work, I mean, the tax effort at the lower levels is much higher. And, you know, there are other numbers we can show, but are in paucity of time. So what is it that we are really talking of doing? I think one of the things that comes out is that over the last 70 plus years, we have really not been able to use the NFC very, very properly, because one of the things is that, okay, one point, yes, the provinces themselves have become kind of used to being fed and therefore make no revenue effort at the city level, at the local level, at the district level. And therefore, you know, they are really impoverishing Pakistan as a whole. The second thing, which I think is also very important, is that provinces themselves are not very good allocators of resources, because as you can see, there is enormous amount of disparity, which therefore then translates into disparity and obviously has both, you know, collective political economy impacts all across Pakistan. So the
So what does it mean reaching equalization? So what we're really talking about is, number one, provinces and local government cities must now take the initiative for efficient resource mobilization, because the numbers there are just mind-boggling. And it's pity that, you know, when we talk of revenue, when fiscal, and we only talk of the Federation and income tax and taxes therein and border taxes, et cetera, and then say, oh, shit, you know, we have become very poor. I think there are some taxes which also need to be transferred to the provinces, because that will enable them to, and then, you know, vice versa, they can be held more accountable. The other important and last thing is, the formula grants may be replaced by specific grants. So in other words, becoming a little bit more like the USA. So when the province is seen as making an effort, then the Federation targets particular areas within province. And I think that is really going to be most contentious. But the results, if you look at the social outcomes, that's really what is called for. So the last thing, first and foremost, I think the debate on NFC must be based on understanding causality for poor development, and it is better done with data. So I think the NFC should call upon PIDE or the likes or the think tanks to actually talk about this, not just from the political economy that this brings, but also from a point of view of, you know, what is the data telling us? And so what are the really paradigm shifts that we need to make? The other thing is, you cannot spread revenue currently, because a lot of what is reflecting in this disparity, Nadeem Saab, is these MPA MNA schemes. So everybody comes and says, I need 2 million to spend. And, you know, you've seen the result of that all around Pakistan, and this is just time to end it. We also have a very important point coming out of this data analysis, which is that there are such things called early harvest districts. So if there is a district that needs a particular bespoke intervention, maybe it's time that, you know, and, you know, a lot of people were against Karachi, Lyari Expressway and direct projects undertaken by the Federation in some of the cities. I mean, but, you know, I don't think we should keep that out of the discussion basket. The fourth thing is, the revenue efforts at village, union council, city and district province level, they must improve. I think you yourself have, you know, recently, meaning last year, did a talk on, you know, just what could be collected if Islamabad did a collection on parking. And I think we all know of the big revenue sources we are missing. And the other important thing is that the Federation should start using expenditure efficiency as a reward mechanism. So if Bahawalpur comes up and says, we've done this better, so not only do they get a better part of the PFCs, which, by the way, the provinces have not mobilized at all, and only one of them has even attempted, I think that's very much required. And last and not least is that every NFC meeting should in between have some sort of a MER mechanism to, so that people can see, the politicians can see, and the legislature can see what the result of this spending is and the distribution is. So I think I'll stop here. Thank you very much. Thank you, Amir. I think you laid down the basics very, fairly well. Yes, it's a revenue debate, but I often wonder, why is it not a expenditure debate too? Why should the federal government do food security, human resources, and so many things when the Federation wants to have, or BISP for that matter, or for that matter energy, or for that matter tourism, or everything? If when the federal government is doing everything, then you know, why do we have to double these things? Anyway, we'll get to that later. Noorul Haq Saab, can you go next? Thank you. Assalamualaikum. Ji. Walaikum Salaam ji, please. Hearing me, please. जी जी बिल्कुल आवाज आ रही है बोलिए. Thank you very much, sir. बहुत शुक्रिया. ये वाकई this is a very great debate and I will be learning actually, because I am a public policy practitioner, not a researcher. But whatever I have in the as a finance secretary as the department have, and many things to share, what we can do and what we should do rather. तो मेरी presentation लगा सकते हैं आपका admin, अगर या इधर से मैं लगा दूँ. क्यों जी, लगा दी जी. तो ये तो उधर से फिर चलाना पड़ता है ना उसको, या मैं इधर से लगा दूं जी. प्लीज चला जी. चले, बहुत सी चीजें तो खैर आपकी, बहुत सी जो ऑडियंस है माशाल्लाह वेरी लर्नड है, दे नो ईच एंड एवरीथिंग. और दरानी साहब की जबरदस्त प्रेजेंटेशन थी. आई होप के एज एन रिसर्चर वी विल लर्न फ्रॉम देम. बट चूंकि मैंने कुछ तैयार किया था तो मैं इसको नेक्स्ट करते जाएं, क्योंकि मैं बहुत से स्किप करने पड़ेंगे, ये तो बहुत सी चीजें हैं.
एनएफसी के बारे में डेफिनेटली आपकी जो ऑडियंस है उनको मालूम होगा कि ये ही यही है एक्चुअली, दिस इज द लाइफ लाइन फॉर द प्रोविंसेस, क्योंकि एटलीस्ट फॉर बलूचिस्तान कॉन्टेक्स्ट में ये कह सकता हूँ कि वी आर अबाउट 90% डिपेंडेंट ऑन द फेडरल रेवेन्यूज जो कि हम मिल जाते हैं और जिससे हम अपने सूबे को चलाते हैं. दिस इज आल दो बड़ा अजीब लगेगा कि बलूचिस्तान के जो हम कहते हैं कि बहुत अमीर प्रोवेंस है, बट एट द सेम टाइम द पुअरेस्ट वन टू. इसमें डेफिनेटली अगर हम देख लें तो एनएफसीज या फेडरल से जो शेयर्स जो मिलने थे या मिल सकते थे, क्योंकि बलूचिस्तान लैग बहुत पीछे रह गया. एंडस के उस तरफ एक्चुअली बहुत सी डेवलपमेंट हो गई, स्पेशली एग्रीकल्चर में अगर आप देख लें, जो खासकर टू प्रोविंसेस थे ना, सिंध एंड पंजाब, अपने आप को डेवलप कर गए. और ये जो डेवलपमेंट डिस्पेरिटी था, अभी दुरानी साहब की बिल्कुल बात, आई एग्री कि डिस्ट्रिक्ट्स में तो हम बाद में जाए, लेकिन प्रोविंसेस भी बहुत पीछे रह गए और खासकर बलूचिस्तान. अब जो पोजीशन रह गया है तो एनएफसी क्या कर सकता है, और पीछे वाला अगले प्लीज आगे स्लाइड में चलते जाएं, क्योंकि बहुत से मेरे ख्याल में और प्रेजेंटेशन भी होंगे, ये ऐसे ही ये जस्ट दिखाते जाएं और आगे चलते जाएं. जी नेक्स्ट करते जाएं. मेरे ख्याल में आप देख लें कि अगर 74 से हम पीछे जो बताया था दुरान साहब ने उसको छोड़ देते हैं, लेकिन पीछे से आप देखें 3.86% था, ये भी बलूचिस्तान को नहीं मिलता था. इवन कि अगर आप 7th NFC से पहले चले जाते हैं, नेक्स्ट कर लें जी आप, नहीं प्लीज आगे पीछे चले जाएं. 7th NFC से पहले पोजीशन तो ये था कि सेक्रेटरी फाइनेंस और चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान हर महीने जाके इस्लामाबाद में बैठते थे कि हमें सैलरी के लिए पैसे दे दो. और आपको यकीन भी नहीं आएगा कि अगर मैं अभी इस वक्त बता दूं, फॉर एग्जांपल जो करंट एनएफसी में अगर एक कंडीशन या एक चार्टर में पूरा एक चीज ना होता कि बलूचिस्तान प्रोटेक्ट ना होता, फॉर एग्जांपल ये कि फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू FBR अपने कलेक्शन जितना भी कर लेगा, और FBR के, क्योंकि FBR हमेशा पीछे रह जाता है, और FBR के कलेक्शन पर बेस्ट बनाकर हम अपने डिस्ट्रीब्यूशन बना देते हैं. मैं 7th NFC की बात कर रहा हूँ कि अगर सिर्फ एक इसमें कंडीशन ना होता कि बलूचिस्तान प्रोटेक्ट ना होता, तो इस वक्त हम 83 बिलियन लूज कर चुके होते इस साल में, सिर्फ आज की डेट तक बात कर रहा हूँ, जो कि फेडरल गवर्नमेंट मीट कर रहा है फारस कि फेडरल इस साल लकीली IMF का, मैं नहीं कहूँगा कि अच्छा था, लेकिन कभी कभी हम कहते हैं बलूचिस्तान के लिए अच्छा था. IMF ने जो टारगेट दे दिया 5.5 ट्रिलियन का इस साल के, वो मीट FBR को टारगेट दे दिया, क्योंकि बेस्ड ऑन दैट टारगेट NFC के मुताबिक, फार्मूला के मुताबिक शेयर डिस्ट्रीब्यूशन हो गई और हमारे रेवेन्यूज तकरीबन 282 बिलियन रुपीज जो फेडरल अपना डिविजिबल पूल से, फेडरल डिविजिबल पूल से आने थे, वी आर प्रोटेक्टेड. अब FBR अपने टारगेट्स कलेक्ट करेगा या नहीं करेगा, इवन के मतलब पंजाब सेंध पर स्कल KP जो है मैं आज देख रहा था वो 100 बिलियन था और हम 83 बिलियन. अब 83 बिलियन अगर आज की रेट में हमें ना आते तो हमारे जो सैलरीज थे वो भी मीट नहीं होते थे, डेवलपमेंट को तो छोड़ दो. तो ये मैं इसलिए इस कंटेक्स में बात कर रहा हूँ कि 7th NFC से पहले बलूचिस्तान का पोजीशन ये होता था, डेवलपमेंट तो अपनी जगह पर, नॉन डेवलपमेंट या रेवेन्यू कॉस्ट जो है गवर्नमेंट अपना मीट नहीं कर सकता था. थैंक्स टू दिस 7th NFC एटलीस्ट वी आर प्रोटेक्टेड कि हम एटलीस्ट कुछ डेवलपमेंट कर सके, और आगे मैं आपको बताता जाऊंगा. जी प्लीज नेक्स्ट. एक बड़ा क्वेश्चन, क्योंकि आपके ऑडियंस में बहुत से मेरे दोस्त होंगे और बहुत से लोग होंगे बलूचिस्तान के एक कंटेक्स्ट में, एक बहुत जो भी हमारा स्पेशली जावेद जब्बार साहब को जब नॉमिनेट किया गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने, चीफ मिनिस्टर बलूचिस्तान ने, तो बड़ा क्वेश्चन रेज हुआ है कि जी जावेद जब्बार जो है ना बलूचिस्तान से नहीं है. मैं ये क्वेश्चन इसलिए ये पॉइंट लेके आ गया था ताकि लोगों को मालूम हो जाए कि बलूचिस्तान से आज तक जो उसमें आपका 7th NFC था, डॉक्टर गुलफराज साहब थे और डॉक्टर केसर बंगाली 8th NFC से थे, तो ये मालूम होना चाहिए कि बलूचिस्तान से, ये जरूरी नहीं है कि बलूचिस्तान से होना चाहिए. और मैं बिल्कुल इस चीज़ को इनक्रेज करता हूँ कि हमें एक ट्रू प्रोफेशनल चाहिए जो कि बलूचिस्तान के केस को प्लीड कर सके, फाइनेंस सेक्रेटरी फाइनेंस मिनिस्टर को उधर सपोर्ट कर सके कि हम अपने अभी जिस तरह दुरानी साहब ने बताया यही पॉइंट्स हमें चाहिए ताकि हम अपने को प्लीड कर सकें. तो ये मैं जस्ट इस पॉइंट को लेके आया था. नेक्स्ट. अब ये डिस्ट्रीब्यूशन क्राइटेरिया मालूम है आपको कि इस 7th NFC से पहले जो डिस्ट्रीब्यूशन क्राइटेरिया में सोनली पॉपुलेशन था, लेकिन अब थोड़ा सा हमें फायदा मिला. लेकिन एक और चीज़ आपको देख लें, पावर्टी बैकवर्डनेस जो 10.3 था, अनलकीली देखें ना डेटा कलेक्शन पाकिस्तान में जो हम इसकी रिलायबिलिटी है कि आप देख लेंगे कि मोस्ट पुअरेस्ट लोग कहाँ रहते हैं, यार किसी को मालूम है,
लेकिन इसमें अगेन केपी लीड लेके गया था, मतलब ये कंफर्म था कि आप पाकिस्तान के तमाम डिस्ट्रिक्ट में ले लेंगे, लेकिन मोस्ट पुअरेस्ट में फिर जो परसेंटेज जो मिल गया केपी को, बड़ी अच्छी बात है, मेरे भाई थे मैं खुश हूँ, लेकिन अगेन के डेटा कलेक्शन या डेटा की रिलायबिलिटी कितना इफेक्ट करता है एक दूसरे को। और डेफिनेटली हमें जो सबसे बड़ा फायदा मिला वो आईपीडी से मिला था, क्योंकि हम थोड़ी सी डेवलपमेंट नीड्स जो है हमारी कितने हैं बेस्ड ऑन दैट एरिया। नेक्स्ट प्लीज, नेक्स्ट करते जाए, क्योंकि मैं खुद चलाता तो उसको मैं ज्यादा वो बेहतर उसको, खैर ये वही चीज़ था कि उसके बाद बलूचिस्तान का 5% से बढ़कर 9.09% पर आ गया। नेक्स्ट, कुछ चीजें मैं आगे दिखा दूंगा। अब मैं कुछ और स्लाइड्स मैंने स्किप किए, काश मैं था करता हूँ, डिस्ट्रिक्ट वाइज बहुत से जो डिस्ट्रीब्यूशन थी हमारी, लेकिन देखिए ना अभी जो जो यूएनडीपी की जो पावर्टी इंडेक्स का जो पब्लिश बेशक नहीं हुआ, हालांकि प्लानिंग कमीशन ने कर लिया था, इस रिपोर्ट को पब्लिश करना चाहिए था जो वर्ल्ड बैंक के थ्रू हुआ था, कि 71% जो अगर आप इंडेक्स को देख लेंगे पावर्टी में तो बलूचिस्तान में रहते हैं, और बलूचिस्तान में इनकी डिस्ट्रीब्यूशन अगर आप देख लेंगे तो इवन के 73% फाटा में है और 71% बलूचिस्तान में था, तो सेम एक पोजीशन पे थे, लेकिन कुछ हमारे डिस्ट्रिक्ट 93% तक भी पावर्टी में रहते हैं। तो जिस तरह अवारान की बात दुरानी साहब ने की कि दुरान एक जस्ट में एक टू शेयर विद कि अवारान वाले लोग कहते हैं कि अगर हमें जिस दिन रोटी के साथ प्याज मिल गया तो हमारी खुशकिस्मती है उस दिन, इस हद तक गुर्बत थे बेचारों का, मतलब हम तो बाकी चीजें छोड़ दें, वो ये बात करते हैं कि जिस दिन हमें प्याज मिल गया रोटी के साथ तो हमारा एक बहुत ही खुशकिस्मत दिन होगा। नेक्स्ट, ये जस्ट उसकी डिस्ट्रीब्यूशन है। अच्छा, रेवेन्यू कलेक्शन में मैं अभी आ जाऊंगा, प्रोवेंसेज में बलूचिस्तान सबसे ज्यादा लीड लेके गया था, लेकिन अगेन चूंकि हमारा सिस्टमेटिक नहीं है, अभी इंशाल्लाह इसको हम अगले साल करेक्ट करने जा रहे हैं। इस साल भी हमने अपने बजट में बहुत सी चीजें ठीक की थी, RCO कोड लेके आ गए थे कि जिसमें हम डिस्ट्रिक्ट वाइज और कॉस्ट सेंटर पर जाकर रेवेन्यू को कर सकते हैं, लेकिन बट अगेन अब देख लेना कि रेवेन्यू कलेक्शन भी सही मानों में इफेक्ट नहीं हो रहा है। इवन कि हमारे अपने सेल्स टैक्स और बहुत से जो हमारी इंडस्ट्री हब में है वो अभी रिफ्लेक्ट होते हैं कराची में और कराची में सिंध में चले जाते हैं। इवन यहाँ बलूचिस्तान में देख लेंगे तो FBR हमारा जो FBR है बलूचिस्तान रेवेन्यू अथॉरिटी, उसकी कलेक्शन सारा क्वेटा में हो जाता है, क्वेटा से रिपोर्ट होता है। दिस इज मतलब एक ट्रू पिक्चर आपको पेश नहीं करता, ये चीजें हमें ठीक करने हैं सिस्टम के अंदर बैठकर। नेक्स्ट, ये 74 से लेकर जो मैंने बताया था, ये क्योंकि रिकॉर्ड है, ट्रेंड साहब ने भी बताया और सारा डेटा है जो कि मैंने सेकेंडरी डेटा है और आप इसको देख सकते हैं कहीं से भी, लेकिन जो 2010 एंड ऑनवर्ड जो है ना, फेडरेशन ने अपनी कुछ चीजें पीछे कर ली कि अपने जो उसके शेयर था कुछ कम होके प्रोविंसेस में चला गया और उसकी डिस्ट्रीब्यूशन बेहतर होगी। नेक्स्ट, अब इसके बाद अगर आप देख लेंगे कि तो 42 और 57%। नेक्स्ट कर लीजिए क्योंकि मैं आगे जाना चाहता हूँ। इसमें थोड़ा सा फिर यह है कि प्रोविंसेस ऊपर चले गए और फेडरेशन में कुछ चीजें नीचे आ गई, और इसी तरह पिछला वाला स्लाइड चले जाए, इसमें अगेन थोड़ा सा जी उधर चले जाए जो मैंने बात की। नेक्स्ट वाला, नेक्स्ट स्लाइड प्लीज। पंजाब आल दो जो फार्मूला बन गया, लेकिन बट ये अच्छा हो गया कि पंजाब ने भी कुछ चीज़ें अपनी पीछे छोड़ दी और 1.26% से उसका शेयर थोड़ा सा स्लाइटली लेस हो गया, और सबसे ज़्यादा फायदा जो बलूचिस्तान को मिला था कि 3.79% उसका शेयर होल्डर इंक्रीज कर गए थे 6.6। नेक्स्ट, टैक्स कौन कौन से हैं, सारे माशाल्लाह बड़ी लर्नड ऑडियंस है उसको मालूम हो गया, तो डायरेक्ट टैक्सेस में और इनडायरेक्ट टैक्सेस में परसेंटेज कितने हैं जिसके मुताबिक उनके फेडरल डिविजिबल पूल में ये आ जाते हैं और फिर इनकी वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन हो जाती है। नेक्स्ट, इनकम टैक्स है, CVT है, सेल्स टैक्स है, फेडरल एक्साइज टैक्स है, कस्टम्स ड्यूटी और एनी अदर टैक्स जो कि फेडरल डिविजिबल पूल में आ जाता है। नेक्स्ट, क्योंकि यही हमारा मेन सोर्स है, वर्टिकल डिस्ट्रीब्यूशन है कि फेडरेशन से प्रोविंसेस में और प्रोविंसेस से अमंगस्ट प्रोविंसेस डिस्ट्रीब्यूशन हो जाती है द प्रोविंसेस, तो ये हॉरिजॉन्टल डिस्ट्रीब्यूशन है। नेक्स्ट, और कौन कौन से टैक्सेस हैं और प्रोविंसेस को कौन से मिल जाते हैं। नेक्स्ट, मैं आगे जाना चाहता हूँ ताकि कुछ स्लाइड्स अपने आपको दिखा। नेक्स्ट कर ले प्लीज। अब स्ट्रेंथनिंग ऑफ फेडरेशन, चूंकि आपके इस टॉपिक का आज थोड़ा सा ये पॉइंट ये था, दो स्लाइड्स में इस पर लेके आ गया था। नेक्स्ट कर ले। एक 7th NFC के बाद बहुत ज्यादा एक पॉइंट रेज किया जाता है कि प्रोविंसेस को बहुत कुछ मिल गया था,
एक्चुअली सेवंथ एनएफ सी एंड अगर 18th अमेंडमेंट को हम एक ही कंटेक्स्ट में या एक ही लेंथ में देख लेंगे तो हमें समझ में आ जाएगा. अब 18th अमेंडमेंट चूंकि बाद में आया और सेवंथ एनएफ सी पहले आया, 18th अमेंडमेंट के बाद फेडरेशन को अपना बहुत सा जो रेवेन्यू जो नॉन डेवलपमेंट्स का कॉस्ट है या करंट एक्सपेंडिचर्स हैं वो नीचे ले जाए. अब से फॉर एग्जाम्पल ये डिबेट है कि हेल्थ और एजुकेशन का मिनिस्ट्रीज का वहाँ होना, जितने भी थाउजेंड्स ऑफ एम्प्लॉज थे, बल्कि बहुत ज़्यादा एम्प्लॉज थे जो कि फेडरेशन में इस्लामाबाद में आज भी हैं. अगर फेडरेशन अपने हम समझते हैं कि फेडरेशन अगर अपने जो एम्प्लॉज है जो कि इस्लामाबाद में बैठ गया उसको नीचे लेके चला जाता, तो ये जो क्वेश्चन आज रेज किया जाता है कि फेडरेशन के पास पैसे नहीं है खर्च करने और प्रोविंसेस सारे पैसे लेके गए, तो लेट द बर्डन टू बी शेयर्ड बाय द प्रोविंसेस. जब आपने पैसे दे दिए तो लेट देम शेयर, लेकिन आपने ये वहां रख दिए और अब आप क्लेम करते हैं कि जी मैं क्या करूँ, मेरे पास पैसे नहीं है. तो देट इज द पॉइंट के अगर आप इसको ये कर लें. और आप जो नेक्स्ट इसके बाद पॉइंट आ रहा है कि सिक्योरिटी नीड्स को और मेकिंग द फाटा और गिलगित बल्तिस्तान और इनके लिए अलग हमें पैसे दे दें, तो हम कहते हैं हम तो पहले से बहुत ही गरीब हैं तो हम कहाँ से शेयर आके आपको दे दें. नेक्स्ट कर लें. तो दूसरी पॉइंट ये है कि सबसे बड़ी पॉइंट ये है कि जो टैक्स टू जीडीपी रेशियो है जो सेवंथ एनएफसी में था और 18th अमेंडमेंट में था, उसमें ये कि आपने इंक्रीज करना था. अब मैं आपको एक और स्लाइड दिखा दूंगा कि 18th अमेंडमेंट के बाद जो सेल्स टैक्स हमारे पास आ गया ऑन सर्विसेज कितना इंप्रूव कर गए सारे प्रोविंसेस इंक्लूडिंग बलूचिस्तान. अब वॉल्यूम कम है अलग बात है, लेकिन परसेंटेज शेयर देख लेंगे तो आप देखें कितना परसेंटेज जो बीआरए है या एसआरबी सिंध में है या पीआरए पंजाब में है या केपी में जो रेवेन्यू अथॉरिटीज हैं, हमने कितने इंक्रीज कर ली और अपना फेडरेशन अपने टैक्स कलेक्शन में फेल होता गया. हम समझते हैं कि जितना उसको अपना अचीव करना था. नेक्स्ट प्लीज. अब पोस्ट इम्पैक्ट में देखें ना 9.09% तक 5 से बढ़ गया और बहुत ज़्यादा फर्क पड़ा. एक बहुत बड़ा हम चांस मिला मैं कहता हूँ जो बलूचिस्तान से होता है जी डी एस का था. 12 ईयर्स तक जो उनका 120 बिलियन, नेक्स्ट ईयर हमारा ख़त्म हो रहा है. 120 बिलियन रुपीज़ थे जो 10 बिलियन ऑन एवरेज एनुअली हमें मिलने वाले थे और हमें मिलते रहे. और दिस विल बी द लास्ट ईयर 2021 के बजट में जब ये बलूचिस्तान में आ जाए. और इससे बलूचिस्तान में जो मैंने शुरू में कहा था कि अगर सेवंथ एनएफसी ना आता और सेवंथ एनएफसी में बलूचिस्तान का शेयर प्रोटेक्ट ना होता कॉन्स्टिट्यूशनली, तो 83 बिलियन आज लूज कर चुका होता, मतलब हर साल के हवाले से रख होता है. नेक्स्ट कर लें. नेक्स्ट प्लीज. ये आप देख लें कि आप शेयर देख लें सिर्फ पीछे कर लें. आप 15 ईयर्स का मैंने कैलकुलेशन किया था मेरी टीम ने. आप देख लेंगे कि बलूचिस्तान का शेयर 2009-10 जंप कर जाता है. आप उससे पहले बलूचिस्तान का सिर्फ वॉल्यूम देख लें कि रेवेन्यू सोर्सेज कितने हैं और उसके बाद का आप देख लें कि कितना फर्क पड़ रहा है. तो ये जो 2009-10 का जो जंप है तो 197% इंक्रीज है शेयर में. जी आप पीछे कर लें. आई थिंक मिस हो गया क्या, मेरा प्रेजेंटेशन चला गया. जी जी प्लीज जी आप देख लें कि बलूचिस्तान का जो टोटल रेवेन्यू सोर्सेज अबाउट कोई 6 बिलियन से होते थे और आज थैंक्स टू सेवंथ एनएफसी हम कहां से कहां चले गए थे. स्ट्रेट ये तो स्टेट ट्रांसफर से पीछे चले जाए उसमें डिविजिबल पूल में वो देख लिया. खैर आपने एनुअल ग्रोथ रेट देख लें कि आपको कितना फर्क पड़ा बलूचिस्तान की डेवलप रेवेन्यू सोर्सेज में. नेक्स्ट कर लें. एक स्लाइड मुझसे मैंने कहा डिलीट कर लिया उसमें मेरे सिस्टम के अंदर था, लेकिन ग्रांट्स और जीडीएस में मैंने कहा कि ये एरियर्स थे जो कि 12 ईयर्स में कंप्लीट होने थे और 120 बिलियन थे जो कि अगले साल एंड हो रहा है. नेक्स्ट कर लें. और फिस्कल इम्पैक्ट, अच्छा दूसरी बड़ी बात जो इम्पोर्टेंट है वो आपका जो बीआरए का जो आना था, यानी कि अपना जो प्रोविंशियल रेवेन्यू सोर्सेज थे जो कि प्रोविंसेज ने टेक ओवर कर लिया. तो हमने बीआरए बनाया बलूचिस्तान में 2014-15 में.
इसके बाद आप देख लें कितना जंप कर गया आपके प्रोविंशियल रेवेन्यूज में, जो कि किसी जमाने में 1 बिलियन से टैक्स रेवेन्यू टैक्स कर लेंगे आप टैक्स बिल नेक्स्ट कर लेते प्लीज। आप देख लें कि हमारे 2014-15 में हमारा जो सेल्स टैक्स जो कलेक्ट करता था FBR ऑन आर बिहाफ और ट्रांसफर करता था प्रोविंसेस को, और इसके बाद जो BRA का एक्ट आ गया बलूचिस्तान रेवेन्यू अथॉरिटी का, इस तरह SRB का और दूसरे सूबों ने PRA पंजाब का, तो आप देख लें कि आज वही 1.7 बिलियन जस्ट इन लेस देन 5 ईयर्स वी कुड पेच्ड इट टू 14.75 बिलियन और नेक्स्ट ईयर में हम इसको पेच कर रहे हैं अबाउट टू 22 बिलियन। ऑल्दो अब यहाँ एक बहुत बड़ी पॉइंट है जो समझने की है, तो वॉल्यूम कम है हमारा, लेकिन अब हमने इस साल एक टैक्स फर्स कर लेके आ गए थे इंफ्रास्ट्रक्चर से जो टैक्स था, हमने एज्यूम किया था कि हमें 1 बिलियन मिल जाएगा, लेकिन अभी इस वक्त तक जो आज मैं बात कर रहा हूँ तो 1.9 बिलियन मिल गया है, यानी कि प्रोविंसेस के पास आपने लिवरेज दे दिया, प्रोविंसेस कितना आगे बढ़ गए, ये NFC और 18th अमेंडमेंट के ही वजह से हो सका था। नेक्स्ट ये नॉन टैक्स रेवेन्यू और रिसीट्स है, नेक्स्ट कर लें। अब इसका जो लेकिन एक बड़ा क्वेश्चन हमेशा मैं सुनता रहता हूँ और क्वेश्चन मार्क होता है प्रोविंसेस पर, खासकर बलूचिस्तान पर, इतने पैसे मिल गए कहाँ चले गए, तो आप देख लें कि आपका जो नॉन डेवलपमेंट का जो या रेवेन्यू कास्ट का जो था बजट होता था बहुत कम होता था 2009-10 से। उसके बाद एक स्लाइड अगर मैं दिखा सकता तो बहुत अच्छा होता, लेकिन इस वक्त नहीं हो सका, वो ये था कि फंड्स तो फेडरेशन से या NFC से बहुत आ गए, लेकिन सैलरी में अबाउट कोई 300-400% इंक्रीज होता गया 2010 के बाद, खासकर जो एक जो पीरियड आया था पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट का, सैलरीज में एक ह्यूज सैलरीज एंड पेंशन में इंक्रीज हो गया, इसकी वजह से आपका फंड्स डाइवर्ट हो गया टू नॉन डेवलपमेंट एंड रेवेन्यू कास्ट पर। लेकिन ये आपकी आवाज म्यूट हो गई है। अभी आ रहे हैं सर? अब आ रही है, ठीक है, बताइए। नेक्स्ट कर ले, नेक्स्ट कर ले। ये नॉन डेवलपमेंट है और ये डेवलपमेंट है, ये डेवलपमेंट है। आप देख लेना बलूचिस्तान में 2000 जस्ट 10 इयर्स बैक बलूचिस्तान का टोटल बजट एस्टिमेट्स होते थे, ये मैं रिवाइज्ड एस्टिमेट्स की बात नहीं कर रहा हूँ, ये जो आपको बजट नजर आ रहा है ये ज्यादातर बजट एस्टिमेट्स थे, नहीं रिवाइज एस्टिमेट था, ये सिर्फ 108 बिलियन इस साल का है, लेकिन आप देख लें कि 13 बिलियन का एक अबाउट 50% ऑफ द पाकिस्तान, और जिसके अंदर एजुकेशन एंड हेल्थ पर पहले से कोई इन्वेस्टमेंट ना हो, 13 बिलियन में आप क्या डेवलपमेंट कर सकते थे, लेकिन थैंक्स टू NFC आप देख लें कि NFC के बाद पोजिशन बहुत बेहतर हो गया, ये जो NFC के बाद की पोजिशन है, उससे पहले 2-3 बिलियन रुपीज बलूचिस्तान के डेवलपमेंट पोर्टफोलियो में रखते थे। नेक्स्ट कर लें, आप यहाँ देख लें कि अब एक्सपेंडिचर्स हमारा जो प्रायोरिटी सेक्टर्स थे या ये थे, अब 2009-10 यानी कि प्री NFC बलूचिस्तान में एजुकेशन का बजट सिर्फ 3.44 बिलियन होता था, और व्हेन वी आर स्पीकिंग बाय दिस डे टुडे इट इज अबाउट 62.43 बिलियन। दिस इज ऑल बिकॉज ऑफ दिस 7th NFC। अगर ये 7th NFC ना आता तो हम इस ना, आप देख लें जस्ट एक ईयर में 3.4 बिलियन just in one year it rose to 18.968 billion, jisme development bhi ho gaya aur bahut se teachers ki hiring aur bahut se cheeze shamil ho gayi। similarly aap health ko dekh le ke pre NFC iska total jo ye jo most concerning hamara land order hai hamare liye, to bahut bada hamare liye concern hai, do cheeze hai, ek pension and land order kyunki increase kar rahi hai। अब 2009-10 में बलूचिस्तान का टोटल जो लैंड ऑर्डर का जो कॉस्ट था 7.4 था, और ये अब 37% से बल्कि बढ़ के 45% बिलियन तक जा रही है। इसमें एडवांटेज मिल गया था KP को कि वॉर ऑन टेरर पर जो उसको 1% ओवरऑल NFC प्री डिस्ट्रीब्यूशन शेयर से उसको मिल जाएगा। अब ये वार थिएटर चूंकि बलूचिस्तान में शिफ्ट हो गया था, तो नेक्स्ट NFC में हमारा क्लेम ये होगा डेफिनेटली कि आप हमें यहाँ कंपनसेट कर लें, क्योंकि हम इसको कम्पेयर कर रहे हैं। आप देख लें कि प्री NFC आपका 7.4 बिलियन है और ये राइज कर लेता है टू अबाउट 45 बिलियन। नेक्स्ट, मेरी आवाज आ रही है आई होप? आ रही है। एक्सपेंडिचर पैटर्न को देख लें,
कि आप प्रायोरिटी सेक्टर में एजुकेशन देख लें कि एजुकेशन आज जो उसका एक्सपेंडिचर था 3.4 बिलियन प्री एनएफसी और अब राइज करके 62 बिलियन पे चला गया। नेक्स्ट इसी तरह अगर आप हेल्थ को देख लेंगे, ऑल्दो एक डिप आ गया था क्योंकि इसमें कुछ चीज़ें नीचे चली गई थी, बहुत इन्वेस्टमेंट हो गया था और खासकर 2013-14 के बाद आप देख लेंगे एक हाई राइज है एजुकेशन और हेल्थ दोनों में। नेक्स्ट कर लें। सिमिलरली वाटर सेक्टर में, क्योंकि बलूचिस्तान में बहुत और बलूचिस्तान के आवाम की जरूरत भी है कि पानी नहीं मिलेगा। नेक्स्ट कर लें। एग्रीकल्चर सेक्टर में भी आप देख लेंगे कि 1.8 बिलियन से इंक्रीज कर लिया और कहाँ चला गया 2019। नेक्स्ट कर लें प्लीज। अब एक्सटर्नल एंड इंटरनल डेट, चूंकि आज का टॉपिक में ये भी सब्जेक्ट का, नेक्स्ट कर लें। तो आप एक्सटर्नल डेट एंड ऑल्दो थैंक्स टू अगेन एनएफसी के हमारा जितना ओडी था इसको हमने राइट ऑफ करवाया था, लेकिन जो हमारा एक्सटर्नल डेट है जो कि हमने लिए थे 55 बिलियन के जो प्रोजेक्ट्स हैं बलूचिस्तान में, स्पेशली वर्ल्ड बैंक के, आईएफआर के, एडीबी के और सीडा के, ये चल रहे हैं और 67 लोन इस वक्त हम रीपे कर रहे हैं। नेक्स्ट कर लें। ये अच्छा वक्त की तरह कर दें, थोड़ा सा काफी देर हो गई जी। ओह यस प्लीज नेक्स्ट करते जाएं बस मैं, क्योंकि बहुत सी चीजें आपको पहले से पता है ये कि हमने किस तरह अपने फिस्कल इंप्रूवमेंट की थी, ये मैंने आपको बता दिया पहले से, ये हमारे टैक्सेस थे। नेक्स्ट कर लें। नेक्स्ट कर लें। एक ग्राफ आ जाए, ये आप देख लें कि 12 ये देख लें आप ग्राफ देख लें, पीछे कर लें थोड़ा सा आगे आगे जी जी प्लीज। ओहो ये कि आप देख लें कि कितना राइज है, यानी कि बलूचिस्तान अपना एफर्ट्स कर रहा है कि अपने रेवेन्यू सोर्सेज को बढ़ा दे, बट अगेन वॉल्यूम कम है, इसलिए वी आर टोटली डिपेंडेंट ऑन दी फेडरल रिसोर्सेज। नेक्स्ट कर लें। और इसी तरह आप प्रोफेशनल टैक्स एंड नॉन टैक्स का, नेक्स्ट कर लें। अब हम अपने टैक्सेस को किस तरह बेहतर बना सकते हैं, हमने कुछ बनाए हैं कि हम और क्या क्या चीजें कर रहे हैं, हमने आपको बताना था। नेक्स्ट कर लें प्लीज। टैक्स कलेक्शन को हमने बेहतर बनाने के लिए बीआरए जो बनाया उसके बाद क्या हुआ, ये चीज़ें मेरे ख्याल में बताने की हैं कि किस तरह हमने एक रिफॉर्म स्ट्रेटजी बनाया और नेक्स्ट ईयर हम अपना एक पब्लिक फाइनेंस मैनेजमेंट एक्ट भी लेके आ रहे हैं ताकि हम और अपने आप को डिसिप्लिन कर सकें फाइनेंशियल मैटर्स में। नेक्स्ट कर लें। आगे कर लीजिए। जो प्रपोजल फॉर टेथ एनएफसी हमारा बहुत बड़ा एक वो है कि हम कहते हैं कि इनवर्स शेयर फॉर कल्टीवेट, क्योंकि हम कल्टीवेट नहीं हो सकते हैं जब तक हमारे पास पैसे ना आ जाए, तो 5% के हिसाब से हम कह रहे हैं कि इसको इंक्लूड कर लें एज ए न्यू क्राइटेरिया और इनवर्स पॉपुलेशन डेंसिटी को आप 2.57% से 10% पे लेके चले जाए। नेक्स्ट कर लें। इनवर्स कल्टीवेटेड एरिया क्यों होना चाहिए एज ए फिफ्थ क्राइटेरिया, ये हमने जवाब दे दिया है कि पंजाब एंड जो मैंने पहले शुरू में कहा था कि इंडस के पार्ट थे और डेवलप कर गए, एग्रीकल्चर सेक्टर वहाँ पहले से बूस्ट कर गया और उस वजह से फिर उनकी इकोनॉमी भी बेहतर हो सकी थी। नेक्स्ट कर लें, क्योंकि टाइम की मेरे ख्याल में शॉर्टेज था, मैंने कुछ ज़्यादा स्लाइड्स बनाए थे। और इनवर्स पॉपुलेशन अगर ये बनाएंगे तो फिर हम कहते हैं प्रपोज फार्मूला ये होना चाहिए कि पॉपुलेशन को आप लेस कर लें और पॉवर्टी रिक्वायर्डनेस को बढ़ा दें 10.3 पर और रेवेन्यू कलेक्शन को 5% रहने दें बट आईपीडी को बढ़ा दें 2.7% से 10% कर दें और इनवर्स कल्टिवेटेड एरिया को, क्योंकि बलूचिस्तान को बहुत बड़ा फायदा इंशाल्लाह से मिल जाएगा, 5% पे अप ले जाए। नेक्स्ट। थैंक यू वेरी मच सर। वेरी गुड बलोच साहब, एक्सलेंट प्रेजेंटेशन, वेरी गुड, थैंक यू, थैंक यू। आई थिंक इन टर्म्स ऑफ टाइम लेट्स मूव ऑन क्विकली। जवाद माजिद साहब, कैन यू क्विकली गिव अस योर टेक ऑन द सिचुएशन? माजिद साहब हैं? आई थॉट आई सॉ हिम। Jawad Majid, no. Jawad was here. I thought he was here. I saw him, but he's not answering. Tell me. Ji, I'm here. I'm here. Okay, go ahead. Ji, go ahead. Go ahead, Ji. Ji, is this with me now? Ji, go ahead. Actually, cut gaya tha. Ji. Ji, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. First of all, thank you very much, and it's an honor to represent PIDE. I was in Qaid Azam University in 95 to 97, so it's really, you know, it means a lot to me to speak, at PIDE. So coming directly to the subject, I hope I'm loud and clear. Bilkul, you are, ji.
तो मैं क्योंकि आई एम नॉट गोइंग टू यू नो गिव अ प्रेजेंटेशन बिकॉज मोस्ट ऑफ द थिंग्स हैव ऑलरेडी बीन कवर्ड एंड आई विल ट्राई टू स्टिक टू द मेन थीम व्हिच इज एनएफसी एंड द फोर एजेंडा पॉइंट्स दैट यू नो वर देयर ऑन द मेन स्क्रीन पे भी हैं. ये हमें देखना पड़ेगा कि आज जो एनएफसी की डिबेट है और हम बात कर रहे हैं कि जी 10th एनएफसी कमीशन जो है उसमें क्या क्या चीजें डिस्कस होंगी और 10th एनएफसी हम जिस वक्त में देख रहे हैं इसमें सम मेजर कंसर्न्स हैं. सूबों की तो चले हैं ही हैं, इस वक्त फेडरेशन की तरफ से भी कुछ मेजर कंसर्न्स हैं और एक चीज तो इस पे आ रही है कि क्या हमें 18th अमेंडमेंट को और इस एनएफसी को दोबारा से रीस्ट्रक्चर करने की जरूरत है और किन लाइंस पे रीस्ट्रक्चर करने की जरूरत है. तो नंबर वन हमने ये देखना है कि जो फेडरल गवर्नमेंट के इस वक्त कंस्ट्रेंट्स हैं वो क्या है. नंबर वन वो ये है कि हमारा जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला है वो मसला ये है कि हमारे जो रेवेन्यूज हैं वो कंसिस्टेंटली हमारे एक्सपेंस से कम है और उस शॉर्टफॉल को हम एक डेट से कंसिस्टेंटली डोमेस्टिक डेट से और इंटरनेशनल डेट से फिल इन करते जा रहे हैं और हम इस सिचुएशन पे पहुंच चुके हैं इस वक्त कि हमारा जो डेट टू जीडीपी है वो तकरीबन 78 या 79% पे चला गया है और वो उसकी वायबिलिटी और उसकी सस्टेनेबिलिटी भी क्वेश्चन मार्क आ गए हैं. अब इस सूरत हाल में कि जब फेडरेशन जो है विच इज फेडरल गवर्नमेंट जो है उसको रेवेन्यू का शॉर्टफॉल है तो एक मेजर चंक उसमें से एनएफसी की सूरत में सूबों के पास चला जाता है. मेरी आवाज आ रही है जी सबको? बिल्कुल आ रही है. आ रही है. अच्छा, अब इस सूरत हाल में यह है कि तकरीबन 57 चले 1% निकाल दें उसमें से तकरीबन 56% सूबे ले जाते हैं तो आपका जो करंट रेवेन्यू है वो जो है आपका एग्जैक्ट मैं आपको नंबर बताता हूँ. आपका करंट रेवेन्यू जो बजट हमने किया था जिससे हम कम पड़ जाएंगे वो तकरीबन 3.4 ट्रिलियन का है जो कि अवेलेबल है फेडरेशन को. अब 3.4 ट्रिलियन की मैं बात करता हूँ जिसमें से हम शॉर्टफॉल पे होंगे इस दफा क्योंकि हमने 5.5 ट्रिलियन का एफबीआर का बजट किया था एंड वी आर एस्टिमेटिंग 3.8-3.9 ट्रिलियन पे हम होंगे तो 1 ट्रिलियन से ज्यादा का शॉर्टफॉल है. तो कमिंग बैक टू द पॉइंट के 3.5 ट्रिलियन के अगेंस्ट आपके जो करंट एक्सपेंडिचर है मैं सिर्फ दो के नाम लेता हूँ. आपका जो डेट की जो मार्कअप की रीपेमेंट है वो आपकी तकरीबन 2.8 ट्रिलियन है से 3 ट्रिलियन वो हो गया. उसके बाद जो आपका डिफेंस एक्सपेंडिचर है तकरीबन आपका 1.1 ट्रिलियन वो है. तो आपका जो एफबीआर रेवेन्यू है वो तो सारे का सारा इधर निकल गया. उसके बाद हम बात करते हैं जो आपके मेजर एक्सपेंसेस हैं आपके जो एसओईज हैं जिनकी तरफ आपका 600-700 मिलियन चला जाता है. कंप्लीट करके आपका जो ग्रांट्स एंड ट्रांसफर्स हैं वो 830 बिलियन ले जाती है. फिर फेडरल गवर्नमेंट ने रन करना है उसके लिए उनको 425-400 बिलियन चाहिए. फिर आपकी पेंशन्स हैं फिर आपकी डिफरेंट सब्सिडीज हैं. तो मैं बता ये रहा हूँ कि इस वक्त आपका इतना बड़ा मेजर प्रॉब्लम आया हुआ है इवन एट द फेडरल लेवल कि जो आपके करंट एक्सपेंसेस और आपके रेवेन्यू का मिसमैच है वो विदाउट वेरी हैवी डेट एवरी ईयर विच इज इंक्रीजिंग एंड अनसस्टेनेबल वो आप इसको नहीं चला सकते आगे. अच्छा, अब जब आप इसको नहीं चला सकते तो मैं तो इस वक्त भी बड़ी क्वालिफाइड स्टेटमेंट दे रहा हूँ कि वी आर वेरी नियर टू अ फिस्कल फेलियर एज पाकिस्तान. दिस इज नॉट हाउ गवर्नमेंट्स रन. दिस इज नो वेर. इवन हमारे अगर हमसाये ममालिक में भी देखें तो ऐसा नहीं चल रहा. तो जो हमारे स्ट्रक्चरल फ्रॉज हैं वो तो एक लंबी डिबेट है कि हमारा टैक्स टू जीडीपी जब से 11 से लेके 18 या 19% तक नहीं होगा तो हम इसकी डेफिसिट में रहेंगे और वो टैक्स कलेक्शन के लिए आपको जो रिफॉर्म्स की जरूरत है वो भी समहो एनएफसी से रिलेटेड है कि जब तक आपका एग्रीकल्चर लार्ज बेस्ड मैन्युफैक्चरिंग आपका जो रिटेल है आपका जो रियल स्टेट है जो कि आपके लेटेस्ट इकोनॉमी के स्टेक होल्डर्स हैं जो असेंबलीज में बैठे हुए हैं और जो एस्टेब्लिशमेंट है वो जब तक खुद टैक्स नहीं देगी ये 11 से 18% आप टैक्स टू जीडीपी जा ही नहीं सकते. सो यू विल रिमेन लाइक दिस. खैर, कमिंग टू एनएफसी, अब ये भी यू नो इट हैज ऑलवेज बीन लाइक यू नो अगेन अ सैड स्टोरी दैट पाकिस्तान के बाकी इदारों की भी जिस तरह एनएफसी की भी ऐसी है जिस तरह पहले मेरे भाई ने बताया दुरानी साहब ने स्टार्टिंग फ्रॉम द बेसिक डेमोक्रेसीज देन द ज़िया मॉडल देन द मुशर्रफ मॉडल एंड यू नो वी आर नाउ टॉकिंग अबाउट द 10 एनएफसी अवार्ड. तो इसमें आज जिस सिचुएशन पे फेडरल गवर्नमेंट खड़ी है उसको हमें बड़ा एहतियात से देखने की जरूरत है कि फेडरल गवर्नमेंट का ये ख्याल है कि जो हमारा अपने कंस्ट्रेंट्स हैं
हमारे अपने जो रेवेन्यू के कंस्ट्रेंट्स हैं, हम शायद ही एनएफसी को इस तरह अफोर्ड ना कर सके। हालांकि आपका जो आर्टिकल 160 है उसका 3A क्लॉज आपकी कह रही है कि जो सूबे हैं हर एनएफसी अवार्ड में, आई जस्ट रीड इट आउट, दैट शेयर ऑफ प्रोविंसेस इन ईच अवार्ड ऑफ एनएफसी शैल नॉट बी लेस देन द शेयर गिवन टू द प्रोविंसेस इन द प्रीवियस अवार्ड्स। अब इस पे परसेंटेज या एब्सोल्यूट टर्म्स में ये साइलेंट है, सो प्रोबेबली परसेंटेज तो आई एम वेरी श्योर कि वो नहीं बढ़ेगी इस दफा, शायद एब्सोल्यूट नंबर थोड़ा बहुत बढ़ जाए, वो अफोर्ड ही नहीं कर सकती आपकी फेडरल गवर्नमेंट। तो अब फेडरल गवर्नमेंट का कर पॉइंट ऑफ व्यू हमने देखना है, लेट्स बी अ डेविल्स एडवोकेट, वो ये कहते हैं कि जी हमारे लैक ऑफ रिसोर्सेज एज यू नो कवर्ड अर्लियर, फिर वो कहते हैं कि जी एज फेडरेशन हमारे पास मसल ही नहीं है, हमारे पास कुछ ही नहीं है, हमारे पास PSDP में कुछ नहीं होता, तो कुछ स्ट्रेटेजिक प्रोजेक्ट्स हमारे ऐसे हैं जो हमें करने पड़ते हैं जो हम नहीं कर सकते। फिर उनका ये ख्याल है कि क्योंकि जो डिसेंट्रलाइजेशन हुई है वो प्रॉपर तरीके से नहीं हो सकी, तो सूबों की कैपेसिटी नहीं है आज कि वो इस पैसा जो उनको दिया जाता है उसको प्रॉपरली यूटिलाइज कर सकें। एक उसका आप फैक्टर ये देखेंगे कि इस दफा इस बजट में तकरीबन 425 बिलियन का प्रोवेंशियल सरप्लस इन्होंने डाला है, जो कि 60 बिलियन था पिछले साल। सो ये बड़ी मेजर थिंकिंग है फेडरेशन में कि कैपेसिटी नहीं है, और अगर कैपेसिटी नहीं है तो एक जो पहले डिस्कशन हुई बात की कि एनएफसी अवार्ड हैज नथिंग टू डू अबाउट डिस्ट्रिक्ट, कि डिस्ट्रिक्ट में आपने कैसे पैसे देने, ये प्रोवेंशियल सब्जेक्ट है। और क्या प्रोवेंसेस ने कोई प्रोवेंशियल एनएफसी अवार्ड, एनएफसी नहीं प्रोवेंशियल अवार्ड की बात की कभी? क्या हम क्यों आज भी ऐसी बात करते हैं कि जी लाहौर एक जिला है जिसके ऊपर शायद पूरे पंजाब के सारे डिस्ट्रिक्ट से ज्यादा पैसा लग जाता है, क्यों हम ऐसी बात करते हैं? अभी बलूचिस्तान वाले मेरे भाई थे, बलूचिस्तान के लिए मेरी बहुत जरा ज्यादा वो है, यू नो ऑल माय सिंपथीज एंड एवरी यू नो एफर्ट शुड बी डाइवर्टेड टुवर्ड्स बलूचिस्तान, बट उधर भी इस किस्म की काफी चीजें हैं कि वो जो फ्लड के लिए वो जो बंद बांधते हैं और वो जो डीजल घंटा के ऊपर कितना पैसा जाया हो जाता है जिसके ऊपर कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है। तो खैर इसके बाद हम आते हैं, उनको जो इतना मेजर एक 57% ऑफ द रिसोर्स दिया जाता है, उस रिसोर्स का गेटिंग बैक टू द इकोनॉमी कितना है, वो रिसोर्स जीडीपी ग्रोथ के अंदर क्या कंट्रीब्यूट कर रही है, ये बहुत माइन्यूट है या निग्लिजिबल है। तो इस वक्त हमें ये देखना है, मुझे ये ख्याल है कि इस एनएफसी अवार्ड में, ये मैं आखिर में कंक्लूड करूंगा, कि शायद फेडरेशन ये सोचे कि जो मेजर एक्सपेंस है उनका उसमें सूबों को भी शेयर देना पड़ेगा। फॉर एग्जांपल जो आपका सिक्योरिटी है वो सबकी सांझी है, सो दे माइट हैव टू गिव अ शेयर ऑन दैट। इसी तरीके से जो आपके SUEs का लॉस है, देयर कुड बी अ प्रोबेबिलिटी कि उसमें भी शेयरिंग आए। इसी तरीके से जो आपका फेडरल डेट है, अगर रेवेन्यू में आप पार्टिसिपेट नहीं करें तो आपको शायद कुछ ना कुछ हिस्सा इस तरफ भी डालना पड़े। और जो यू नो लास्ट थिंग कि हमें इसको ये भी देखना चाहिए कि जो एनएफसी है, क्या हमने बाकी जो अपने इदारे हैं, बाकी जो हमारे सिस्टम्स हैं उसकी तरह हमने इसको भी तो कहीं रोल नहीं दिया। फॉर एग्जांपल जो हमारे पॉलिटिशियंस हैं जो कि लेटेस्ट इकोनॉमी का हिस्सा है, जो कि इलेक्टेबल्स हैं, जो कि आज तक खुद टैक्स नहीं देते, क्या वो इस एनएफसी के साथ जस्टिफिकेशन कर सकते हैं? और जो हमारी ब्यूरोक्रेसी है जो कि पार्ट एंड पार्सल बन चुकी है उसी कल्चर का, so you know it has to be looked at a wholesome manner, पर ये इतनी सिंपल डिबेट नहीं है कि जिस तरह हम देख रहे हैं, and I personally think इसको हमें रिवाइज करना पड़ेगा at all levels. Thank you Javed साहब. I think we had a very good discussion in the sense के Amir gave a very technocratic discussion, Balochistan gave a minority province view, and then came a very strong central federal view. So Hassan Khabar, can I call you to put this together? जी डॉक्टर साहब, एब्सोल्युटली। फर्स्ट ऑफ ऑल आई थिंक आई एम वेरी ग्रेटफुल टू यू फॉर इनवाइटिंग मी। मेरा ख्याल है मैं उर्दू में बात करूँ, बायलिंगुअल बात हो रही है तो उर्दू में बात करते हैं, और कुछ तो जवाद साहब ने उसका हवाला दे दिया कि हम जो 10th एनएफसी की आज बात कर रहे हैं वो इसलिए कर रहे हैं कि इस दफ़ा 10th एनएफसी ने एक नया मोड़ लिया है, और वो मोड़ ये है कि जैसा कि जवाद साहब ने आपको बताया कि आप विदाउट अमेंडिंग द कॉन्स्टिट्यूशन आप प्रोविंसेस का शेयर कम नहीं कर सकते। लेकिन ये भी हमें पता है कि फेडरेशन को ये बात समझ आ गई है कि अब उनका गुजारा नहीं हो रहा और उनको इस डिबेट को खोलना है, और इस डिबेट को खोलने के लिए उन्होंने ये एजेंडा सेट किया एनएफसी का कि प्रोविंसेस जो हैं वो खुद कंट्रीब्यूट करें, जो 4-5 बड़े हेड हैं उनमें से, चाहे वो डिफेंस है या स्टेट और एंटरप्राइजेज हैं। तो यहाँ से ये बात शुरू हुई, और मेरे ख्याल में कि ये एक पेंडोराज बॉक्स है
क्योंकि देखिए जो आपका टाइटल है स्ट्रेंथनिंग द फेडरेशन, हमें ये भी सोचना है कि फेडरेशन कब स्ट्रांग होती है। अगर एक घर में चार भाई रहते हैं और वो जितने अपने ज़्यादा पैसे कंट्रीब्यूट करेंगे अपने वालिद को, क्या फेडरेशन उससे स्ट्रांग होगी, वो घर स्ट्रांग होगा? या अगर इक्विटेबल डिस्ट्रीब्यूशन है, फेयर डिस्ट्रीब्यूशन है वहाँ पे, तो उससे स्ट्रांग होगा? मेरे ख्याल में एक तो ये बहुत बड़ी डिबेट है, लेकिन बहरहाल ये बात ज़रूर है कि दोनों साइड के जो आर्गूमेंट्स हैं उनमें कुछ ना कुछ जान है। मैं बहुत ज़्यादा प्रोविंसेस की बात नहीं करता क्योंकि अपना नूरुल हक बलोच साहब ने बलोचिस्तान का पर्सपेक्टिव दिया, और मेरे ख्याल में सूबों का वही पर्सपेक्टिव है। और सूबे ये कहते हैं कि देखें, जब 18वीं तरमीम के बाद आपने फेडरेशन का मैंडेट कम किया तो फेडरेशन का साइज़ क्यों नहीं कम किया? जब आप वाकई हुकूमत का साइज़ देखते हैं तो वो तो बढ़ता चला गया, अगर मैं उर्दू का मुहावरा बोरो करूँ, शुतर बेमुहार की तरह, यानी उसका साइज़ बढ़ता गया और आपने उसको तो कंट्रोल नहीं किया। तो वो कहते हैं कि जी हम क्यों उसके लिए पे करें। और दूसरी बात यह है कि वो ये कहते हैं कि हम इस जो फेडरल गवर्नमेंट की इनएफिशिएंसीज हैं, हम उसके लिए सर्कुलर डेट है, क्यों उसके लिए हम पैसे दें? मेरे ख्याल में ये बड़ा फेयर आर्गूमेंट है। लेकिन जब आप वाकई हुकूमत का आर्गूमेंट देखते हैं तो उनका भी एक बड़ा फेयर आर्गूमेंट है, क्योंकि एक हमारे पार्टिसिपेंट ने यह कहा कि जी उनकी तनख्वाहें बढ़ी, और थोड़ा सा जवाब साहब ने तस्करा किया, लेकिन मसला तनख्वाहों से बढ़ चुका है। और अगर आप पिछले साल की अगर आप एक्चुअल फिस्कल ऑपरेशन रिपोर्ट देखें तो आपको अंदाज़ा होगा कि पिछले साल वाकई हुकूमत ने जो मार्कअप पे किया, मार्कअप, वो टोटल फेडरल रेवेन्यू से ज़्यादा था। यानी कि जब उन्होंने पुराने कर्जे के ऊपर सूद दे दिया तो पिछला कर्जा वापस करने के लिए भी कर्जा लिया, फौज चलाने के लिए भी कर्जा लिया, तनख्वाहों के लिए भी कर्जा लिया, पेंशन के लिए भी कर्जा लिया। तो ये फिस्कली अनसस्टेनेबल सिचुएशन तो है, अच्छी है बुरी है, हमें पसंद या नहीं पसंद, मेरे ख्याल में ये तो हमें बिल्कुल समझना पड़ेगा कि ये है। और दूसरा ये है कि वफाकी हुकूमत जो है वो अगर आप टोटल एक्सपेंडिचर पाए देखें तो वो दो तिहाई खर्चा करती है जो पूरे मुल्क में होता है, और आधे से कम उनको शेयर जाता है। तो ये जब तक आप इसको अलाइन नहीं करेंगे तो ये तो ठीक नहीं होगी बात। अब इसको हल करने का क्या तरीका है? जब आपका आमदन कम हो, खर्चा ज़्यादा हो, तो कोई रॉकेट साइंस नहीं, या आपको अपनी आमदन बढ़ानी है, विच इज़ टैक्स रेवेन्यू, या आपको अपना खर्चा कम करना है। जब आप रेवेन्यूज की बात करते हैं तो जब ये आपका 7th NFC हुआ तो उसकी एक बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन थी कि आपने 2015 तक टैक्स टू GDP रेशो को 15% तक लेके जाना है। उस वक्त गालिबन 10-11% थी, और आज शायद हम उससे भी पीछे हैं, 10 साल हो गए, उस बात से भी 5 साल आगे चले गए अपने जो हमने टारगेट सेट किया। और दुरानी साहब ने बड़ी अच्छी बात की, उन्होंने कहा कि why are provinces not pulling their weight? मेरा सवाल ये है कि इस मुल्क में who is pulling his weight? क्या हम समझते हैं कि FBR अपना वेट पुल कर रहा है? जब मैं आपको ये बात बताऊं कि मैंने जब अखबार पढ़ना शुरू किया कई बरस पहले, तो उस वक्त भी जो मैं बातें सुनता था कि जी FBR, उस वक्त CBR था कि वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेगा, आज माशाल्लाह मेरे बच्चे जवान हो गए, मैं आज भी वही सुनता हूँ कि जी हम टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे, हम रेवेन्यू इकट्ठा करेंगे। और हकीकत ये है कि अगर आप देखें जब ये हुकूमत आई PTI की, तो उसके फौरन बाद FBR ने कैंपेन लॉन्च किया, उन्होंने कहा कि हमने एक डेटाबेस लॉन्च किया है जिसमें आपकी सारी इन्फॉर्मेशन है। और वो वाकई ठीक था, जब मैं टैक्स पेयर हूँ, लेकिन मैं फिर भी उस डेटाबेस में गया, मैंने देखा मेरे ट्रैवल का उसमें डेटा है, मेरा सारा कुछ है। जब आपके पास डेटा अवेलेबल है, आप इसको इन्फोर्स क्यों नहीं करते? तो ना तो वाकई हुकूमत अपना वेट पोल करती है, ना ही सूबे अपना वेट पोल करते हैं, और ना ही लोकल गवर्नमेंट्स अपना वेट पोल करती हैं। हम एक रियल इस्टेट ड्रिवन कंट्री है, और डॉक्टर साहब इस पर बहुत बात भी करते रहे हैं, लेकिन जो अर्बन प्रॉपर्टी टैक्स है, आप उसको अगर आप देखें फेडरल और या ओवरऑल नेशनल स्कीम में, उसका कोई तस्करा ही नहीं होता, इट्स मिनिस्क्यूल। तो ये तो जब मुल्क ही प्रॉपर्टी बैलेंस करे तो कम से कम उन्हें कहे भाई कुछ कंट्रीब्यूट कर दे, कोई आप अपने प्रॉपर्टी टैक्स को ठीक कर लें। लेकिन जो दूसरी बात डॉक्टर साहब ने की कि वाई इज इट अ टैक्स डिबेट ओनली, वाई नॉट एक्सपेंडिचर? और मैं बिल्कुल ये कहता हूँ कि देखें, अगर आप आमदन नहीं बढ़ा सकते तो आप खर्चा कम कर लें। और ख़र्चा जो है वो सिर्फ देखिए, चले बलोचिस्तान का एक बड़ा मेरे ख्याल में जेन्युइन इशू है कि KP को आपने वॉर ऑन टेरर का 1% चार्ज दिया, बलोचिस्तान को नहीं दिया, पेक्यूलियर बात है, जेन्युइन है। लेकिन जो सैलरीज का मसला है, जो पेंशन का मसला है, इसमें हर सूबा, वफाकी हुकूमत, फौज, सिविल, हर जगह यही हाल है कि आप देखें, अगर आप पिछले कुछ सालों में देखें तो 15-16% के हिसाब से आपके पेंशन का नॉमिनल टर्म्स में खर्चा बढ़ता रहा है, आपका रेवेन्यू उससे कम बढ़ा।
तो जाहिर है कि ये होना था 5 साल पहले पंजाब हुकूमत ने एक एक्चुरियल स्टडी कराई, उन्होंने कहा जी 1.5 ट्रिलियन हमारी पेंशन की लायबिलिटी है और पिछले 5 साल में बेतहाशा भर्तियां हुई हैं। आप यकीन करें कि आज अगर आप ये कैलकुलेट करने जाएंगे तो ये कम से कम 2.5-3 खरब की सिर्फ पंजाब की लायबिलिटी होगी, और अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो ये टोटल फेडरल गवर्नमेंट के ऊपर इस वक्त जो है आज की लायबिलिटी वो 10-12 खरब होगी, जिसके लिए किसी ने कोई पैसा नहीं रखा हुआ। तो ये भी एक बात है। तो मैं ज़्यादा लंबी बात नहीं करता, लेकिन मेरे ख्याल में कि 3-4 ऐसी बातें हैं जिसपे बहस होनी चाहिए और जिसपे बात होनी चाहिए। पहली बात तो ये है कि ये मसला जो पाए की डिस्ट्रीब्यूशन, रेवेन्यू, टैक्स, ये कॉम्प्लिकेटेड बात है। सादा लफ्ज़ों में बात यह है कि हम मुश्किल फैसले नहीं करना चाहते। टैक्स बढ़ाने के लिए भी मुश्किल फैसले करने पड़ेंगे, चाहे आपने एग्रीकल्चर से लेना है, ट्रेड से लेना है, प्रॉपर्टी बैलेंस से लेना है, तो हम या आपने खर्चा कम करना है। आप स्टील मिल करने जाते हैं प्राइवेटाइज, उस पर भी लोग इतराज़ करते हैं, लोगों को आप निकाल नहीं सकते, 50 बंदा सड़क पर आके एहतजाज करता है, हम बैठ जाते हैं झाग की तरह। तो हम मुश्किल फैसले नहीं करना चाहते बहसियत कौम। ये किसी एक पार्टी का मसला नहीं, ये किसी एक सूबे का मसला नहीं। और उसकी दूसरी साइड ये है कि जो नवाबी फैसले हैं वो हम बहुत ज़्यादा करना चाहते हैं, यानी हम समझते हैं कि जो स्टेट भी है वो सबका खर्चा भी उठाए, वो लोगों को वजीफे भी दे, वो जो कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयज़ हैं उनको भी परमानेंट करे जब वो सड़क पर एहतजाज करते हैं। हम नहीं सोचते कि जो बंदे को आज आप परमानेंट करने जा रहे हैं 30 साल इसने तनख्वाह लेनी है, इंशाल्लाह उसके बाद जब तक वो जिंदा रहेगा 30 साल वो पेंशन लेगा, उसके बाद इंशाल्लाह उनकी जो बेवा है वो 20 साल पेंशन लेंगी, फिर अगर उनकी कोई साहबजादी है जिनकी शादी नहीं हुई तो वो पेंशन लेंगी। तो ये तकरीबन 100 साल का कॉन्ट्रैक्ट है जो आप करने जा रहे हैं, तो हम ये मुश्किल फैसले नहीं करना चाहते। दूसरी देखिए बात ये है कि हम जो जो बात दुरानी साहब ने की कि बात यह है कि ये तो बलूचिस्तान तो खुशकिस्मत है कि उनकी कोई बात आके फेडरल गवर्नमेंट पे कर रहा है। जो सूबों के अंदर लोग हैं, आप भग्गर में जाकर देखें, ऐसे ऐसे लोग हैं जो अवरान टाइप भी माहौल होगा। तो हमने देखा, आपने बात की, आप हर सूबे में जाके देखें पैकेज हैं, चाहे डेवलपमेंट बजट हो ना हो, जो साहिब इक्तदारान हैं उनके नाम से उनके ज़िलों के पैकेज है, चाहे वो पैकेज डीजी खान पैकेज हो, मियाँ वाली पैकेज हो, सखर पैकेज हो, लड़काना पैकेज हो, ये पैकेज है। तो ये आपने देखना है कि सूबे की सतह के ऊपर क्या हम ये जो बांट है इसकी सही बात कर रहे हैं। अच्छा, तीसरी सवाल जो अब आएगा 10वें NFC के बाद वो ये आएगा कि जब सूबों से आपने कहा कि आप पैसे कॉन्ट्रीब्यूट करें, तो सूबे आपसे ये पूछेंगे कि जनाब क्या जो फंक्शन आपने हमें दिए आप वो वापस लेने जा रहे हैं, पहली बात। और दूसरी बात ये कि जिन चीज़ों के लिए आप हमसे पैसे ले रहे हैं क्या उसमें हमारी को सुनी जाएगी? अगर आप चाहते हैं कि हम स्टेट ओन एंटरप्राइजेस को तो सब्सिडाइज करें, तो क्या आप हम डिसीजन मेकिंग का पार्ट होंगे कि नहीं? और तीसरी बात ये है कि जो हमने अपने आप को एक्सपेंड किया है पिछले 5 साल में, 10 साल में 7वें NFC के बाद, लोगों की तनख्वाहें हैं, जब आप पैसे ले लेंगे तो हम उनको कैसे तनख्वाहें देंगे? और आखिरी बात ये है कि हमने ये डिबेट उस वक़्त चुनी है करने के लिए जबकि कोरोना वायरस की वजह से मुल्क का जो GDP है वो कॉन्ट्रैक्ट करने जा रहा है, सूबों के पास डेवलपमेंट के लिए पैसे नहीं है, वफाकी हुकूमत के पास भी डेवलपमेंट के लिए पैसे नहीं है। तो ये जो छोटी सी चादर है, आप इसको जिस तरफ मर्जी खींच लें, कोई ना कोई हिस्सा नंगा रह जाएगा, चाहे तो आप मुंह ढक लें चाहे पैर ढक लें, लेकिन ये चादर अब पूरी नहीं पड़ने वाली, और मेरे ख्याल में ये असल मसला है जिसके ऊपर हमें बात करनी पड़ेगी। शुक्रिया। अली खजर, मेरा तो ख्याल है ये डिबेट बिल्कुल यूजलेस डिबेट है। ये जो अभी हसन खावर ने कहा है कि एक बाप है और 4 बच्चे हैं, और बाप और चारों बच्चे खर्चे पे तुले हों, बाप को जुआ खेलने की आदत हो, बच्चों को कहे मेरा भाई वो PSC का लॉस जो है जो जुआ में खेल रहे हो उसका कवर करो, ठीक है। बच्चे कहें कि हम एजुकेशन एक बहुत फालतू की दे रहे हैं, हमने वहाँ यूनिवर्सिटियाँ घर बनाई जाने उसके पैसे दो। तो यार ये डिबेट है, ये मुझे तो बड़ी अजीब डिबेट लग रही है। मुझे तो लग रहा है डिबेट सिर्फ ये है कि हमारा निज़ाम गंदा है, उसको नहीं हम ठीक करना चाहते, हम पैसों की बातें करते। अभी बलोचिस्तान ने कहा हमारी तनख्वाहें बढ़ गई, तनख्वाहें क्यों बढ़ गई? क्योंकि फेडरल गवर्नमेंट ने बढ़ाई थी। और भाई फेडरल गवर्नमेंट तनख्वाहें बढ़ा रहा है, क्यों बढ़ा रहा है अगर उसके पास पैसे नहीं है? तो सारे कौम एक ही UPS पे लगी हुई, UPS क्यों नहीं? क्यों अली खैर बताइए आपका क्या कहना? बस जी, मुझे तो इतना लगता है कि जो भी सब भाइयों ने बात की है उसके बाद तो ये है कि आप जो है ना अपने डेट क्रिएट करते जाएंगे और उस डेट पे कोलैप्स कर देंगे। जैसे कि आज अगर आप एक 10 लाख रुपया डिफेंस सेविंग सर्टिफिकेट में रखते हैं
और उस 10 लाख में चले जी 15 रख लें, छोटी मोटी गाड़ी आ जाती है, 10 में भी नहीं आती अब, तो जब वो 10 साल बाद आपको 45-50 लाख मिलेंगे तो उसमें आपको क्या मिलेगा, एक मोटरसाइकिल मिलेगी, क्या मिलेगा? ये मेरे ख्याल में एक बुनियादी सवाल है जो इस वक्त हमें देखना चाहिए कि आगे वाले हमारी जो जनरेशन है उसके लिए जो ये हम सेविंग्स कर रहे हैं उस सेविंग्स पे हमें मिलेगा क्या। तो जो हालात नजर आ रहे हैं उसके हिसाब से तो ये एक बड़ा बड़ा कोलैप्स है जिसके ऊपर जा रहे हैं, और ये मुख्तलिफ इकोनॉमीज में दुनिया में पहले हो चुका हुआ है। अगर आप लैटिन अमेरिका में जाएं तो ब्राजील के अंदर आप देखें, मैक्सिको में देखें, आप कुछ अर्जेंटीना रिसेंट देखें, टर्की देखें, फिर जिम्बाब्वे देखें, वेनेजुएला देखें, तो ये कुछ ऐसे ममालिक हैं जिसमें ये आपको इस तरह की क्राइसिस आ चुके हुए हैं और एक हाइपर इन्फ्लेशन के सिलसिला आता है और वो आपको नजर आता है। आपको मैं सिर्फ छोटी सी मिसाल दूं कि ये कोविड के बाद 3 महीने के अंदर हमने कितनी मॉनेटरी एक्सपेंशन कर दी है फिस्कल बोरिंग से। हमारा इस वक्त जो मनी एग्रीगेट है M2 इस साल वो 20% से ग्रो कर रहा है तकरीबन, और जो हमारा नॉमिनल GDP है वो 10% से ग्रो कर रहा है। ये गैप 10% का डबल है। दिस इज नॉट जोक, दिस सम सीरियस स्टफ, एंड दिस इज गोइंग ऑन एंड दिस विल गो ऑन फॉर सम टाइम। हसन ने बात की वो पेंशन की, कितनी खूबसूरत बात की। इस वक्त आज के आप कहते हैं ना फेडरल गवर्नमेंट अपनी फैट कम करे, तो फेडरल गवर्नमेंट का जो पूरा सैलरी का खर्चा है ना वो जो है वो जो फौज की पेंशन से कम है, और अब वो भी बढ़ती जा रही है, और फौज की पेंशन के अलावा फिर सूबों की पेंशन वो हसन ने बात की वो बढ़ती जा रही है। आपने पिछले साल जो अपने फिस्कल रेवेन्यू बनाए थे उसका 103% आपने डेट सर्विसिंग पे किया, फिर बात कर रहे हैं आप आज से 15 साल पहले पेंशन पे 6% आप रेवेन्यू का देते थे, आज आप वो पेंशन पे तकरीबन 16-20% है, 15 साल बाद वो 50% हो जाएगा और डेट आपका 200-300% हो जाएगा। तो ये नंबर जो है जब ये नोट करेंगे तो ये आपकी करेंसी कोलैप्स कर जाएगी और ये हालात ऐसे हो जाएंगे कि हम बिल्कुल सुकड़ जाएंगे और सुकड़ जाएंगे, मिडिल क्लास वाइप आउट हो जाएगी और एक सूरत हाल निकलेगी कि वहां से शायद हम सीखें 10 साल में, 8 साल में, 15 साल में, 5 साल में, समथिंग लाइक दैट, नॉट मोर देन 15 years आई सी मच। आई थिंक इट्स अबाउट 2020 की दिहाई में हम ऐसा दिन देख रहे हैं। अगर आज हमने कोई तब्दीली ना की, अगर आज हमने अपने आप की अपनी थिंकिंग को चेंज ना किया, अब प्रायोरिटी की बात करता हूं, अब पाकिस्तान और इंडिया को कंपेयर करें, फिर पाकिस्तान और बांग्लादेश को कंपेयर करें। पाकिस्तान का जो एक्सपेंडिचर है ना GDP का टोटल कंसोलिडेटेड, सूबों का भी मिला लें, वो फेडरल गवर्नमेंट का भी मिला लें और जो आपकी फौज के और बाकी खर्चे हैं PSCs के ये सब मिला लें, तो ये आपका तकरीबन 25% बनता है। हिंदुस्तान का भी तकरीबन इतना ही है। हिंदुस्तान जो रेवेन्यू जनरेट करता है वो 17.5% करता है। हम रेवेन्यू जो टैक्स रेवेन्यूज हैं वो जनरेट करते हैं, टैक्स रेवेन्यूज की बात हो रही है, वो हम कोई 11-12% करते हैं। बड़ी आदम ने जम मारी थी, कोई 12.5% एक महीने में चले गए, तो 15% की बातें तो NFC में थी ना, वो तो हजारों ख्वाहिशें ऐसी, इस मुल्क में कितनी ख्वाहिशें देखेंगे, हर ख्वाहिश आपकी ऐसी होती है। बहरहाल वो हम अब GDP कम करते हैं, वो अब हमारा डिफेंस का एक्सपेंडिचर है, हमारी फैट है, हमारे यहाँ जागीरदारा सिस्टम है, हमारे यहाँ वो सिलसिले हैं, वो एक सोशल सिस्टम है, सारा कुछ है, रेंट्स हैं, ये है वो है, सबको देना भी है, तो भाई हिंदुस्तान की तरफ तो टैक्स पे हाल हो। अच्छा, हिंदुस्तान में जो है 6-7% टैक्स जो है वो उनके सूबे करते हैं। अच्छा, उनका सूबा जो है वो गुड्स पे जो है GST लगाता है, हमारा पेट्रोल लगाता है, वो फिर प्रोविंसेस जब अपना वो उस पे सर्विसेज पे लगाते हैं तो फिर में एक फ्रिक्शन आती है, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के मसले आ जाते हैं, तो भैया ये उधर दे दो, वो बात हुई थी तो उसके बाद वो बात ही खत्म हो गई, तो वो दे दो, कुछ एक इकट्ठा करो, कुछ इस तरह सिलसिला करो, हम इकट्ठे होके चारों देखेंगे सूबे और ये बड़े भाई बाप जो भी है ना ये इकट्ठे देखेंगे कि ये जो भी है ना ये खत्म हो जाएगा, एक दूसरे को कुछ देंगे नहीं। अब एसेट्स को देखना है, हमें किन एसेट्स को एक्सप्लोर करना है, फौज के एसेट्स हैं, कंटोनमेंट के एसेट्स हैं, क्या हम उनको एक्सप्लोर कर सकते हैं, क्या वो फौज का हिस्सा है, क्या नॉन कॉम्बैट एक्सपेंडिचर को हम कर सकते हैं कम, और क्या कर सकते हैं भाई। नंबर मैं देखूं ना, नंबर देखूं तो फेडरल गवर्नमेंट की सैलरी तो 200-250 बिलियन है, कुछ भी नहीं है। आप सूबों के अंदर सैलरी कुछ ज्यादा होगी,
असल मसले तो कहीं और है। फिर पीएससी के ऊपर आपने बात की, मेरे ख्याल में सबसे बुनियादी चीज दसवें एनएफसी में आपको करनी चाहिए वो पीएससी को आपने किस आपने वो जो पब्लिक सेक्टर एंटिटीज को किस तरह ट्रांसफर करना है। भाई आपके सबसे बड़ी जो खून चूसने वाली है वो आपकी डिस्कोस है और आपकी ये जो आपकी जो है वो इसकी गैस की जो मार्केटिंग कंपनीज हैं एसएसजीसी और एसएनजीपीएल, आप इनको सूबा पे ट्रांसफर कर दें, इनके फैसले भी सूबे करें, इनके खर्चे भी वो उठाएं, इनके नुकसान भी उठाएं, इनकी रिकवरी भी वो करें। सबसे बड़ी बात, सबसे पहली बात ये कर दे, इसको आज से इस पीरियड को इस चैप्टर को क्लोज कर दे। फिर कोई सूबा अच्छा चलाता है, प्राइवेटाइज करता है, क्या करता है, कुछ नहीं करता, बिजली जाती है उस सूबे की जिम्मेदारी है, उस शहर की जिम्मेदारी है, लेस्को लाहौर की जिम्मेदारी है, फेस्को फैसलाबाद की जिम्मेदारी है, फेस्को क्वेटा की जिम्मेदारी है, फेस्को पिशावर की जिम्मेदारी है, आईएसको सिर्फ फेडरल गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है, दैट्स अबाउट इट। इसको पहले किस चीज को हमें बड़ा क्लियर करने वाली बात है टक करके करते। दूसरी बात यह है कि आप नॉन टैक्स रेवेन्यू से जरा 2-3 साल अपने आप को चलाएं ताकि ये आपका डेट का जो खतरनाक लेवल है इसको आप ठीक करें। कोई आपको बताया कि जो आपके जमीन है ना, बहुत बड़ी जमीन आपके पास है, कितना लैंड वैल्यू लॉक्ड है उसको अनलॉक करें। या आपके लाहौर में नदीम आपका घर के पास कितने खूबसूरत इलाका है, उधर देखें 10-10 किनाल के घर में 2 लोग रहते हैं, फिर मेयो गार्डन्स का इलाका है, फिर ये बहुत सारी जो है वो कैंट का इलाका है, फिर बहुत सारा इलाका बड़े मुल्कों में वो आपका जो कंटोनमेंट का इलाका है जो सूबाई हुकूमतों का है उसको आप लेके आए, उसकी वैल्यू को अनलॉक करें। ये आप इस तरह से जो आप जो है पूरी मुल्क के अंदर उस वैल्यू को जहां जहां आप निकलते हैं अनलॉक करें, उसको प्राइवेट सेक्टर को दे, पाकिस्तानी को दे, बाहर को दे, जिसको भी देना है दे, वो उसमें इकोनॉमी में कुछ उसमें जनरेट करे, कुछ करे, उससे एक पहिया चले, कुछ 40-50 इंडस्ट्री चले, नौकरियां निकले, कोई इकोनॉमी चले, कोई टैक्स कलेक्ट हो, मतलब उसके बाद तो सारी चीजें एक साइकिल में चलने शुरू हो जाती है। एक तो ये हमें काम करने की जरूरत है कि ये हमें फौरी तौर पे ये इस साल और साल ये करवे घूट लेके कर लेने चाहिए। दूसरा ये है कि खुदा रहा जो इसहाक डार साहब जो करके गए थे वो टैक्स टू रेवेन्यू जो बढ़ाने के चक्कर में वो आपकी इम्पोर्ट डिपेंडेंसी के ऊपर पूरा टैक्स रख गए थे, उसको जरा आप सोचे कि उसको किस तरह करें। आपको मैं बताऊं आपकी जो इंपोर्ट की जो वैल्यू है ना रुपयों में पाकिस्तान ब्यूरो स्टेटिस्टिक्स की, उसमें से तेल जो पीओएल प्रोडक्ट्स है उसको निकालते क्योंकि उसकी प्राइस ऊपर नीचे बहुत ज्यादा होती है, तो आपकी 25% इंपोर्ट की वैल्यू टैक्स होती है आपकी, और आपके पूरे टैक्स कलेक्शन एफबीआर का तकरीबन 45% वो होती है। आप ये देखें कि अगर आप कहते हैं कि आपने करंट अकाउंट को कम करना है, इम्पोर्ट को सुकड़ना है, तो साथ ही आपके रेवेन्यू सुकड़ जाते हैं, बंदा जाए तो फिर कहाँ जाए। तो आपको एक इस तरीके को छोड़ना है कि ये किस तरह से आप इसको करें, किस तरह से इसको सिंप्लीफाई करें और कैसे चीजों को लेके चलें, क्योंकि और इस वक्त इकोनॉमी आपकी जो है ना बिल्कुल सुकड़ चुकी है, एक उसमें श्रिंक हो रही है ऐसे करके, इसको आपने लेके आना है। तो अली यू हैव टू नाउ वाइंड अप ओके। अच्छा, तो अब बुनियादी बात है स्ट्रेंथ एनएफसी अवार्ड के अंदर, पहली बात है कि आप इसमें सूबों को आप ये जो बिजली के खर्चे हैं ये उसमें ट्रांसफर करें जो उनके हैं, उनके पावर प्लांट्स भी जो गवर्नमेंट के हैं वो सूबों को ट्रांसफर करें, उसके बाद ये गैस की कंपनीज उनको ट्रांसफर करें, उसके बाद जो है जो डेट उनके प्रोजेक्ट के लिए है वो डेट को उधर ट्रांसफर करें, उसके बाद जो है खर्चे आप उनसे नहीं ले सकते, सबने बताया है कि उन्हें एजुकेशन पे हेल्थ पे लगाना है, उसको उसकी अकाउंटेबिलिटी को उसकी पब्लिक गवर्नेंस को ठीक करें, ये चीजें करें और ये नॉन टैक्स रेवेन्यू उसको इकट्ठा करें और इकोनॉमी को चलाएं और उसके बाद ही कुछ चलेगी, वरना ये तो खत्म होती है मुझे नजर आती है। ओके ग्रेट, थैंक यू अली। अच्छा जी, नासिर इकबाल, फॉर बीइंग पीआईडी यू एंड अप बीइंग लास्ट, बट प्लीज सम अप द डिस्कशन। आई डोंट सी, अली ने अच्छी बात की, एसेट्स की एक बात करें, दूसरी मुझे बात बताएं कि बीआईएसपी फेडरल गवर्नमेंट क्यों कर रही है, फेडरल गवर्नमेंट एचईसी क्यों चला रही है, फेडरल गवर्नमेंट अपने सिर पे ये जो ठेके लिए हुए हैं ये प्रोविंसेस को दे ना, बिजली प्रोविंसेस को दे, पीएससीज प्रोविंसेस को दे, सब कुछ प्रोविंसेस को दे, खुद बैठ के डिफेंस और सिक्योरिटी करें ना, अगर वो कर्जे चढ़ा रही है अपने ऊपर बिकॉज उनको शौक है ये चीजें करने का और तनख्वाह इंक्रीज करने का, तो फिर प्रोविंसेस क्यों उनका ठेका ले, बताए जी नासिर साहब। Okay. जी थैंक यू सर फॉर गिविंग डिस्कशन, देयर इज अ लॉट ऑफ डिस्कशन ऑलरेडी ऑन दिस, व्हाट वुड बी द इंप्लिकेशन ऑफ दिस एनएफसी एंड व्हाट वुड बी द शेप। हमें थोड़ा सा इसको पहले समझने की जरूरत है कि ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं एनएफसी में। जब हम फिस्कल डिसेंट्रलाइजेशन की तरफ जाते हैं तो देयर आर 3 फंडामेंटल ऑब्जेक्टिव।
One is we called it like the equity distribution or equitable distribution. Then other is like development. And last one that we call is the macroeconomic stability. So, and then there is a trade-off between these two things. One, you can say that this development or equity is the same and the other is the macroeconomic stability. As other presenter said, there is a huge macro instability or macro like the stability concern at the federal level. So then there is need to create a balance between the provincial government and the federal government on these two objectives. One is the macro stability of the country and other is the equity, or you can say the development. When we say about talk about the debate on this new NFC world, we have to keep in mind few fundamental questions, and that question really will help us to initiate a debate and create some sort of discussion among the stakeholders. The first I'll start with, after like enjoying 60% of the total divisible pool over the last 10 years, now it is a time to assess which sector remained the priority of the provincial government. It is need to assess quantitative aspect of the sub-national spending. We also need to have to look into the how this grant and development spending has progressed. Were the increase meant for local people actually reaching them? Is that right proportion? Or second, we are just creating another elite capture at the sub-national level. So we have to keep in mind all these questions. And then we have to assess the revenue raising effort of the provincial government in areas that fall under the sub-national tier jurisdiction. What new they have done, if any, to increase their. And are we happy with the current individualistic response on the higher education, as Dr. Nadeem said? Are we happy with the health and environment sector of the economy, whether it's like how we are running at a federal level as well as the provincial level? What would be the shape of the social safety net? As Dr. Nadeem said, that it's running by the federal government as well as the provincial government. So then I will try to explain what actually provinces are doing and how we can revisit this whole debate of NFC. But that's, we should have to discuss the more deeper issues and then try to suggest some way forward that could provide a talking point to the member those will discuss this. If we start at the looking at the broad macroeconomic framework of the country, one is our GDP growth that we say that this is, and if we look into the fiscal decentralization part of this whole exercise, then our studies and even international studies show that there is some sort of like weak or in some cases a negative relationship between these two indicators. If you can move to the slide 3, that will show what I am saying. Slide 3. Yes, the next slide. Next. Yes. Look into this slide. Whenever we like, maybe we can see the causality issue as earlier said by the Rani, but you can always reinvestigate. I've done a detailed study on trying to establish the nexus between fiscal decentralization and economic growth. And the trend clearly shows there is no like a positive association, if we can't say negative, but there is no positive association between these two core variables. Next slide. Next slide. So this slide gives you the idea what are the like progress, previous slide, what are the progress made by the provincial government when, as earlier said by Durrani as well as the representative from Balochistan, that they get a huge amount from the federal government to make sure that to achieve the objective of development. And they shows in various graphs that there is a like increasing trend in terms of allocation to health sector, education, allocation to like education, health and other sectors. But look into this graph, the bottom graph, that shows the progress in multidimensional poverty has all of, you know, is a mix of three different indicators. One is health, another is education, and the last is a living standard. It is clearly evident that the progress in from
fiscal year 11 to fiscal year 15, where data was available, I tried to pick. There is a very like negligible progress in MPI indicator as compared to the increase in the revenue or the transfer to the provinces. Like Punjab, there is an increase of 12%, then Sindh, there is an increase of more than 10%, KPK 7%, and in Balochistan, there is a more than 10% increase in their resources from the federal government. But when we look into the MPI, there is like less than 2% or even close to 1% progress in these indicators. Next slide. And this shows, as earlier said, then in 7th NFC ward, they category included this element of poverty and underdevelopment. And there is a huge allocation on the name of this poverty and underdevelopment. But look at the spending that these provinces have after getting this amount. Like the KPK get 50 billion from federal government into FY16, but they only allocated 1700 billion. Similarly, look at the condition of the Balochistan. They get 46 billion from the federal government and the head of this poverty and social development, and they only spend less than 1 billion. And the same condition in Balochistan and Punjab, relatively spent more, but less than 50%. If this is the situation, then what's the argument of saying that we have to cater this poverty and social protection within the NFC ward when they are not spending anymore? Next. And if we look into this graph, it clearly shows where is the trend. And it shows there is a declining trend in terms of funds allocated to the development sector by the provinces. And this graph basically shows the share of development expenditure from the amount that they receive from the federal government. So there is a declining trend over the last, and even there is a huge decline after 7th NFC award. This shows their priorities. So they are making like expenditure in crunch, either in terms of, so this again come back to the original question, whether we are creating another elite in the province, or they are making a right investment. Next slide. Yes. Now, what would be the way forward? So how we can restructure this new debate, and what would be the priorities, and how we can revisit? So in the tight fiscal position, as earlier, most of the presenter said, there is a tight fiscal position. We cannot recommend matching grant from the federal government. But however, what still can be done is to use this CCI as a forum to decide a common goal for each year and allocate horizontally the previously reserved 1% share of the KPK for war and terror against the most urgent need with the mutual consensus, as like the COVID for this year, Fatah merger, and like these are the some sort of suggestion. Then we have to revisit this NFC award. We should have this grant is like based on needs based, as said by the Balochistan member, that we have to increase again the share by increasing this, reducing the population and increasing the share of this resource generation, etc. So we have to revisit from, we need to move this from need based to an incentive based resource allocation. For example, instead of revenue collection, more weight should be allotted to the revenue generation or revenue growth. Even within the need based, certain percentage should be allocated to the income gap instead of some sort of that. We have to revisit this formula. Next slide. Yes. And then there is also need to discuss the utilization of this poverty related sources. As previous slide showed, there is like 50 billion allocated to the provinces, and they only spend like 5% of the total amount. And also on the social protection system, we should have to completely transfer this responsibility to the provinces. But look, their allocation is very low. Then this the federal basically jump into to meet the requirement of the social protection. This call for like the rethinking the allocation mechanism, the new NFC, or to debate whether or not the annual social protection budget of the provincial government should be less than the amount of divisible pool based on the poverty and backwardness of the indicator. Then the next point that need to be debated, that NFC success is based on the provincial finance mission.
as earlier said, that there is a huge disparity within the province. The lagging district remain poor after even 10 years. So it means there is a unfair distribution within the provinces across the district that need to be aligned with the NFC at the provincial level. Then there is a suggestion, it's like difficult to digest, that there is a need to create a political consensus that there should be economic principle behind this NFC award. Next. Khatam karein ji ab. Last slide. So then the making NFC, there is another suggestion, then there should be like, there are some discussion that there is a data discrepancy at the provincial level, and also there should be a permanent secretariat that look into the, this data debate and other issues to come up with a equitable and economic based formula. Then the last point is new formula should be dynamic rather than it would be a static, and that need to be, there is need to discuss the indicator like poverty. For example, there is a reduction in poverty in two provinces. Is it a disincentive to these provinces to reduce poverty? So if we reallocate based on the poverty, then it could be a disincentive. So we should have to revisit these things. And all these things should be based on some sort of economic fundamental rather than the political needs. Thank you. Thank you, Nasir Saab. Thank you very much. I think it's wonderful. Acha ji, meri toh badi simple si guzarish hai. We need to change a lot of things. And the last thing that we need to worry about is resource allocation. हमारे 75 साल निकल गए हैं resource allocation, resource allocation, resource allocation करते करते हमने अपना बेड़ा गर्क कर दिया resource allocation करते हुए. अली खजर ने बिल्कुल ठीक कहा है, सरकारी कोठियों से सारा मुल्क भरा हुआ है, सरकारी इदारों से सारा मुल्क भरा हुआ है, ये बदमाशियाँ हो रही हैं और हम resource allocation कर रहे हैं. दूसरी चीज़ ये, खुदा के वास्ते SRO फेडरल गवर्नमेंट देती है और कहती है जनाब आप कवर करें प्रोविंशियल गवर्नमेंट. यार हमें पूरा कॉलोनियल सिस्टम को रीथिंक करना है. हम कॉलोनियल सिस्टम को रीथिंक नहीं कर रहे, उसकी वजह से हम ये सारे खमियाजे भुगत रहे हैं. बट आई वोंट से एनी मोर, लेट्स गो टू द फ्लोर. मुज्तबा पराचा साहब फ्रॉम जिनीवा, मेरा शुक्र है एक हमारा सिविल सर्वेंट तो ड्रेस का अभी. हाँ बाकी सर, थैंक यू वेरी मच. फर्स्ट सेमिनार आई हैव जॉइंड सर. मेरे ख्याल इफ यू टेक आउट फ्रॉम योर कन्वर्सेशन सरकार, सरकारी कोठी एंड गवर्नमेंट, तो पीछे यू नो देन वी स्टार्ट टॉकिंग रियली, बट दैट्स बिटवीन मी एंड यू. सो वेरी क्विकली एंड यू नो आई विल नॉट बी द सिविल सर्वेंट, आई विल नॉट बी द क्वासी एकेडमिक और व्हाटएवर. आई विल बैट फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ बलूचिस्तान एट दिस पॉइंट इन टाइम, जस्ट टू मेक अ केस कि हम रिसोर्स एलोकेशन की, क्योंकि एनएफसी की बात कर रहे हैं, रिसोर्स रीडिस्ट्रीब्यूशन की फेडरेशन टू फेडरल गवर्नमेंट टू प्रोविंसेस तो कर रहे हैं, मगर हम जो 70 साल गैस खाते रहे बलूचिस्तान की और आप सिंध की खा रहे हैं, उसकी तो हम बात नहीं करते. बलूचिस्तान ने उल्टा फेडरेशन को दिया है पैसा ओवर द लास्ट 70 इयर्स. हैव समबडी एट पाइड लुक एट द रिसोर्स ट्रांसफर, नेट फ्लोज ऑफ रिसोर्स ट्रांसफर फ्रॉम द प्रोविंसेस टू द फेडरेशन रादर देन द अदर वे अराउंड. दिस पिक्चर हैज टू बी लुक्ड एट इन अ मच बिगर स्केल. सेकेंडली, ये जो बात है शोल्डरिंग द बर्डन ऑफ बाय प्रोविंसेस इज टोटल नॉनसेंस. It's a non-starter for an NFC. This NFC will never happen. 70 साल लगे, 60 साल लगे पंजाब को population के उससे उतर high pedestal से उतरने के लिए. We had to fire our private जो होता है representative because he would never agree to it. And you know he is tired. God bless him. It was an old bureaucrat. You know him also. He would not agree to it. So we had to get rid of him first and then this was agreed to. Pehli dafa, agar 10 saalon mein provinces ke paas chala gaya hai, on whatever formula, zyada paisa, to Punjab mein bhi usi tarah ki disproportionate expenditures or human development indices hain district wise. 60 saal mein kisi ne Punjab ko to nahi pucha ki aapke kuch districts poor kyun hain. आज अगर छोटे प्रोविंसेस को 10 साल से पैसा जा रहा है तो आज ये सवाल क्यों रेज हो रहा है. एनएफसी सर इज अ पॉलिटिकल अवार्ड. व्हाई आई एम ट्राइंग टू मेक दिस पॉइंट्स इज इंडिया में आप एक कंपैरिजन भी करें, इंडिया में इट इज अ टेक्निकल अवार्ड. ओनली टेक्निकल पीपल आर पार्ट ऑफ द एनएफसी. फॉर अस इट इज अ पॉलिटिकल अवार्ड. इसलिए यहाँ टेक्नीशियंस का प्रॉब्ली कोई रोल ही नहीं है. ठीक है, इसीलिए कई आप देखेंगे कि मिलिट्री और रजीव से यहाँ फ्लेक्सीबिलिटी नहीं है, पॉलिटिशियंस नहीं है, वहां एनएफसी हुआ ही नहीं है. ठीक है,
So when you talk about, then coming away from the politics of it, when you talk about subnational sharing of responsibility है, उसमें आप देखें फेडरल गवर्नमेंट इस्लामाबाद से पैसा लेके आ रही है, फेडरल गवर्नमेंट ये सारा रेवेन्यू कलेक्ट कर रही है लोगों से जो सूबों में बैठे, ठीक है, आप वो लेके पैसा खर्च खुद कर रहे हैं और फिर आप कहते हैं कि जी हमसे तो अपना खर्चा कंट्रोल नहीं हो रहा, तो आप फिर इसको भी फिर से शोल्डर करें बर्डन बाकी को भी, तो ये तो फिर डबल डिपिंग है ना, दिस इज नॉट वेरी फेयर. सो देयर इज नॉट जस्ट इट इज अ मॉरल आर्गुमेंट अगेंस्ट डूइंग दिस. ओके, द सेकंड थिंग इज वेरी एप्टली मेड पॉइंट बाय अ लॉट ऑफ पीपल दैट यू हैव टू हैव give more responsibility revenue collection to the provinces and downwards including local governments. And property tax ki baat ho rahi thi, maine 5 saal ka paya hai uske upar kaam karne mein, doc my book is going to come out soon, you know, but property tax, urban property tax is key for the local governments. It is key, the biggest what we talk about is the US largest expenditure at the local governments is met from property tax. It's a huge thing that they have to do. Monitoring NFC mein iski behtar honi chahiye, both of expenditures as well as of the revenues. You know, there are multiple other points, but I'll leave it at that. I think I've made my point. Thank you. Oh, very good points. Thank you. Thank you. Appreciate it. Dr. Lodhi. Dr. Lodhi. Yes, sir. Thank you. Thank you, sir. आई थिंक कुछ चीजें जो है वो हमें आउट ऑफ बॉक्स जो है वो सोचनी होंगी. जैसे आपने डिस्कस किया कि बहुत से एक्सपेंडिचर्स हैं कि वो फेडरल नहीं करना चाहिए, फेडरल को वो स्टिल जो है वो एक्सपेंडिचर्स कर रही हैं, जिसमें एचईसी और ये कैस्को वगैरह के इस तरह की चीजें. एचईसी की एग्जांपल मैं आपको दे दूं, जैसे 9% एलोकेशन है शेयर प्रोविंसेस का, हार्डली अगर आप कैलकुलेट करें बलूचिस्तान के जो प्रोविंसेस ले रहे हैं सब एचईसी से, तो वो 9% क्या वो 1-2% भी नहीं है. तो अगर इस तरह हम एलोकेशन करेंगे और फिर स्टिल उन इदारों को अपने साथ रखेंगे, तो फिर वही सिचुएशन रहेगी जैसे कि हम पिछले सालों से सुन रहे हैं कि बलूचिस्तान जो है वो एक अमीर सूबा और गरीब, जैसे रिसोर्सेज के हवाले से अमीर और बाकी उस पे आए तो पॉवर्टी बहुत ज्यादा. और दूसरी सर, मैं एलोकेशन जो हुई है पिछले सालों में बलूचिस्तान की, उससे अगर आप देखें कि 11 से लेके अभी, नासिर इकबाल साहब ने भी कुछ डाटा प्रेजेंट किया, अगर आप रियल ग्राउंड में भी देखें, हमने जो पैसा लिया था, क्या हमने कोई मिसाली स्कूल बनाया है, कोई मिसाली हॉस्पिटल बनाया है क्वेटा से बाहर, कि जब भी अभी भी अगर कोई फार फ्रंग एरिया में कोई बीमार होता है तो वो प्राइवेट हॉस्पिटल्स की तरफ ही आता है. तो जो हम पैसा प्रोविंसेस को फॉर डेवलपमेंट दे रहे हैं, तो उसमें कोई शर्त भी होनी चाहिए कि यू शुड स्पेंड इट ऑन दीज एरिया. अगर आपको डेवलपमेंट के लिए दिया जा रहा है और आप इसको जो है वो सैलरीज पे लगा रहे हैं, दूसरी चीजों पे, जैसे नूरुल्लाह साहब ने कहा था कि कल्चरेबल इनवर्स ऑफ कल्टीवेबल एरिया पे हमें अगर देना चाहिए, ओके, बलूचिस्तान पे 93% एरिया जो है वो अनकल्टीवेटेड है, क्या हम इस वक्त बलूचिस्तान के बहुत से एरियाज में 1000 फीट से जो है वो हम पानी निकाल रहे हैं, जहां पे एग्रीकल्चर वायबल भी नहीं है और हम एग्रीकल्चर कर रहे हैं. तो इसके लिए जो वो जहां पे जो चीज वायलेबल है बलूचिस्तान में, जो एंडोवमेंट है जिस हिसाब से प्रोविंस सूबो इसमें डिस्ट्रिक्ट में जो रिसोर्स एंडोवमेंट है, उन हिसाब से डेवलपमेंट प्लान बनाने चाहिए, उसके बाद ही ये मसले जो है वो हल होंगे. और दूसरी बात जो सर, इस वक्त जहां पे जैसे फर्ज करें किसी सूबे में पानी की कमी है, वहां पे जो है वो ये वायबल भी नहीं है, हम उसी क्रॉप की तरफ जो है वो लगे हुए हैं जिससे हम रिसोर्सेज को वेस्ट कर रहे हैं. इस हवाले से भी हमें जो है वो सोचना पड़ेगा. इसके अलावा जो रेवेन्यू जनरेशन है, रेवेन्यू जनरेशन में देखें, अगर आप क्वेटा से बाहर जाएं तो हार्डली लाखों गाड़ियां चल रही हैं, कोई गाड़ी जो है वो टैक्स नहीं दे रहा. व्हाई? वी हैव टू थिंक अबाउट दिस. पाकिस्तान के दो बॉर्डर ईरान, बलूचिस्तान के ईरान और अफगानिस्तान के मिलते हैं, बहुत सी चीजें इंपोर्ट एक्सपोर्ट हो रहे हैं, नो ड्यूटी, कोई टैक्स वहां पे कलेक्ट नहीं हो रहा. कब तक हम ये चीजें करते रहेंगे? इनके लिए सर हमें सोचना होगा. एक बिल्डिंग 1,00,000 रुपए में जब गवर्नमेंट सेक्टर में बनता है, वही बिल्डिंग 50,000 में प्राइवेट सेक्टर, कब तक हम ये चीजें करते रहेंगे सर? इन चीजों से हमें निकल के जाना होगा सर. थैंक यू. रजा साहब, रजा आईफोन, रजा कौन है जी? जी अस्सलाम वालेकुम. There are a lot of issues that have already been discussed, तो मैं उन पे दोबारा तो नहीं जाने करूँगा, लेकिन मैं थोड़ा सा जो operational issue है उसमें एक data का
जिक्र आया, डाटा के अलावा भी इश्यूज हैं के कलेक्शन के और दीगर इश्यूज जो हैं जो के सूबों के और फेडरेशन के मुश्तरक हैं, लेकिन जब तक ये ट्रांसफर्स होंगे तो FBR की जो डाटा की जो रेवेन्यू कलेक्शन है बिकम्स क्रिटिकल. दैट इज हैज ऑलवेज बीन कंटेंशियस इशू विद द प्रोविंसेस बिकॉज ऑफ डेटा शेयरिंग और लेकिन बहुत सी चीजें जो अब कही गई कि जी क्योंकि फेडरल गवर्नमेंट को डेट सर्विसिंग करनी होती है तो फेडरल गवर्नमेंट के देखें ना प्रोविंस तो अपनी डेट सर्विसिंग करते हैं, दे पे फॉर देयर फॉरेन लोन्स, कैश डेवलपमेंट लोन्स पहले फेडरल गवर्नमेंट देती थी वो बलूचिस्तान तक ने रिटायर कर दिए. सो द प्रोविंसेस हैव नॉट बीन बैड बोरोअर्स. इफ द फेडरल गवर्नमेंट हैज बीन अ बैड बोरोअर तो आई थिंक थोड़ा सा बर्डन उसको लेना चाहिए. देन देर इज अ होल क्वेश्चन सर ऑफ द पार्ट टू ऑफ द फेडरल लेजिस्लेटिव लिस्ट विच आर सब्जेक्ट्स अंडर द CCI. अब वो जो सारे एरियाज हैं वो फेडरल गवर्नमेंट एडमिनिस्टर करती है. How they have to be administered, I think the CCI should sit in all these, the WAPDAs and the railways and everything, including the planning commission, which now falls after the 18th amendment. Railways and WAPDA was always, and federal industries was always that. So there is a case for sharing their losses with the provinces because kaji wo part two of federal legislative list mein hai. Lekin jahan tak taluk hai, amazan, तो वो क्यों नहीं हम फेडरल गवर्नमेंट की रीस्ट्रक्चरिंग की जाती. एक तो इशू जिक्र किया गया कि जी वो काम भी कर रही है जो उनके नहीं है. मैं ये कह रहा हूँ कि वो जो CCI के तहत चीजें जानी चाहिए इंक्लूडिंग द प्लानिंग कमीशन, व्हाई इज इट नॉट बीन प्लेस्ड अंडर द CCI. इन फैक्ट इफ द प्लानिंग कमीशन वर प्लेस्ड अंडर द CCI इट वुड कुड फंक्शन वेरी वेल एज देयर थिंक टैंक एंड एज देयर एंड सपोर्ट द fed the provinces to work together. Lekin wo federal government us pe qabiz hai. Har sare institutions jo hain federal industries jo hain wo CCI ke tehat hain. Lekin wo ki ja to these things should be, I think we there is a case for restructuring. I'll just stop there. Yes. To do baatein. एक अली खिजर साहब ने भी कहा और आपने भी कहा कि PSCs जो है प्रोविंसेस को देने चाहिए, डिस्कोस प्रोविंसेस को देने चाहिए. सवाल यह है कि क्या प्रोविंसेस लेने को तैयार होंगे? लॉस मेकिंग चीज को कौन लेगा? दूसरा यह है कि PSCs के लॉसेस तो हमें नजर इसलिए आते हैं कि जो है उनकी एक इनकम स्टेटमेंट बनती है, उनकी एक प्रॉफिटेबिलिटी स्टेटमेंट बनती है. लेकिन लेट सपोज इंटीरियर मिनिस्ट्री, is the interior ministry giving us value for money? To somehow agar hum unki bhi income statement bana lein to shayad wo bhi losses mein nazar aaye. Third jo hai, NFC is about horizontal distribution as well as about vertical distribution. 2007-10 tak jo hai, the share was 100% for population and it was gradually reduced after a 15 years debate to 82%, but it's still large. इसमें देखने की ये जरूरत है कि पंजाब की पॉपुलेशन सबसे ज्यादा है तो पंजाब की पॉपुलेशन की ग्रोथ क्या ऑर्गेनिक थी या उसमें कोई नॉन ऑर्गेनिक रीजंस थे. अली इमरान को देख ले, अली इमरान की किनौल कॉलोनाइजेशन पे पंजाब अंडर इंपीरियलिज्म फ्रॉम 1885 टू 1947, तो फैसलाबाद की किसी वक्त जो है पॉपुलेशन 7% पर स्क्वायर माइल थी. 1998 में दिस वाज समथिंग लाइक 1000 पर्सन. तो दिस वाज ड्यू टू कैनाल कॉलोनाइजेशन. तो पंजाब की डेवलपमेंट में स्टेट ने एंड नॉट द प्रेजेंट स्टेट द कॉलोनियल स्टेट ने जो है एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया है कैनाल कॉलोनाइजेशन की वजह से और कंटोनमेंट्स की वजह से. अच्छा जी, पंजाब इज फार अहेड ऑफ अदर्स.
सो स्टेट ने वहां एक रोल प्ले किया है तो स्टेट को दूसरी जगह भी रोल प्ले करना पड़ेगा। अली कमाल साहब सर अस्सलाम वालेकुम। सब तकरीबन सारे पॉइंट्स मेरे जो थे वो बोले जा चुके हैं, मैं सिर्फ दो पॉइंट्स को रीइंट्रोड्यूस करता जाता हूं। सर पॉलिटिकल एंड पॉलिटिकल और वो लॉ के अंदर लिखा जा चुका है, उसको चेंज करना तो बहुत ही मुश्किल है। बॉटम लाइन इज पैसा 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 पैसा, और जहाँ भी पैसा आ रहा होता है बड़ा लोग खुश हो रहे होते हैं। पाई हमारे श्रिंक कर चुके हैं, हसान ने भी कहा, बाकी लोगों ने भी कहा, अली किसन ने भी कहा, पाई हमारा श्रिंक कर चुका है, तो क्या प्रोविंसेस को ये थोड़ी सी रियलाइजेशन है कि पाई श्रिंक कर गया तो हमें थोड़े से पैसे कम मिलेंगे? कंजम्पशन स्मूथनेस का कॉन्सेप्ट मैटर इकोनॉमिक्स का बड़ा आम है, कंजम्पशन तो अब हाई हो चुकी है, अगर पैसा नहीं आएगा तो लोन लेके दे दो, वो तो यही कहेंगे। सो दिस इज वन पॉइंट व्हिच आई वांट टू से कि ये पॉलिटिकल है और पॉलिटिकल को खत्म करना पॉलिटिकल पार्टीज का ही काम है। इस तरह हम टेक्निकल डिबेट्स करते जाएंगे। सेकेंड पॉइंट जो थैंक्स टू नासिर इकबाल, मुझे नजर नहीं आ रहा यहाँ पे, उसने बोल दिया है, वो यही है कि इंसेंटिव बेस्ड फॉर्मूला होना चाहिए। पॉवर्टी कम कितनी हुई, रेवेन्यू जनरेशन अगर नहीं बिठाने में डर है, एजुकेशन में इंडिकेटर इम्प्रूव कितने हुए, हेल्थ के इंडिकेटर इम्प्रूव कितने हुए, इस किस्म के बहुत सारे और चीज हो सकते हैं। हमने एक फॉर्मूला डिवाइस किया प्लानिंग कमीशन के अंदर जो फाइनेंस को दे दिया गया, पता नहीं उसका क्या बनता है, बट हमने पॉपुलेशन का शेयर 82% से नीचे 30% ले है। That's totally technical thing. But, तीसरा पॉइंट जो आपका अगेन इंडोर्स ही करना चाहूंगा वो यही है कि BISP दे उनको, provinces को PSEs दे, HEC दे, electricity दे, social protection दे, social protection तो होना भी district level पे चाहिए। So this is it. Thank you. अच्छा folks, बस I think we'll go back to the panelists. If anybody wants to say anything, let me just quickly raise this point. कि मुझे ये समझ नहीं आती, द मैटर इज रियली ऑफ रीस्ट्रक्चरिंग गवर्नमेंट एंड रीथिंकिंग अ कॉलोनियल हेरिटेज एंड वी आर सॉर्ट ऑफ यू नो फसिंग अराउंड विद रिसोर्स एलोकेशन और व्हाटएवर। फेडरल गवर्नमेंट गिव्स SROs टैक्स एक्सपेंडिचर्स वर्थ अबाउट 3-4% ऑफ GDP, व्हाई शुड द प्रोविंसेस पे फॉर इट? कहना कि टैक्स GDP रेशियो इज 11% और 10% इज अ जोक। Tax GDP ratio is about 16% if you include the SROs, if you include the petroleum levy, if you include everything. ठीक है जी। Number two, जो हमारी wealth federal government संभाल के बैठी हुई है, मुत्तबा साहब लगाना चाहते हैं property tax। तो ये मुत्तबा साहब मुझे ये भी बता दें कि आप property tax ये government की कोठियों पे दिए जाएंगे या नहीं, या सिर्फ private sector से दिए जाएंगे? Government की कोठियां property tax से बगैर होंगी, क्योंकि आधा लाहौर, आधा इस्लामाबाद, आधा फैसलाबाद, आधा everything is government की कोठियां। नंबर दो, गवर्नमेंट एसेट्स बैडली यूटिलाइज करती है, बैडली दे हैव रन एवरीथिंग इनटू द ग्राउंड एंड दे वांट द प्रोविंसेस टू कवर, आई मीन फेडरल गवर्नमेंट, दैट्स काइंड ऑफ बिजार। फेडरल गवर्नमेंट वांट्स टू डू BISP फॉर पॉलिटिकल रीजंस, एजुकेशन फॉर पॉलिटिकल रीजंस, शुड इट नॉट? आई थिंक देयर आर डीपर इश्यूज देयर, एनर्जी, शुड द फेडरल गवर्नमेंट? व्हेन आई वाज इन द प्लानिंग कमीशन आई ट्राइड टू गिव द डिस्कोर्स टू द प्रोविंसेस एंड नोबडी, नाइदर द प्रोविंसेस वांट टू टेक देम नॉर द फेडरल गवर्नमेंट वांट टू गिव देम। ठीक है जी। नंबर तीन, डेट मैनेजमेंट, बात हो रही है 30 साल से के डेट मैनेजमेंट प्रॉपरली करें। डेट मैनेजमेंट ऑफिस 10 दफा बनाने की बात हुई है, IMF ने 10 दफा कंडीशन लगाई, आज तक डेट मैनेजमेंट ऑफिस नहीं बना। अली कमाल और अली खिजर कहते हैं और हसन खबर, पाई इज श्रिंकिंग। भाई द पाई हैज बीन श्रिंकिंग फॉर द लास्ट 30 ईयर्स, हम इस पर लिख लिख के तंग आ गए, लॉन्ग रन ग्रोथ गिर रही है फ्रॉम 6% टू 2% आ गई, तो पाई इज श्रिंकिंग का किसी को ख्याल नहीं है। इट डजंट मैटर, all they want is resources, and the next thing is 18th amendment was passed in a haste. ye keh rahe hain ki planning commission ke bare mein kisi ne baat ki, I personally told Raza Rabani ki sir CCI na banaye, planning commission should be the CCI maujood hai, unhone kaha nahi humne CCI banaye, planning commission ko bahar rakhna। ab you got both CCI and planning commission both are doing the same thing, main kehta hu ek ko to band karte ya dono ko band karte। So the issue is, dusri cheez, federal government gives wage increases to everybody and says ki UPS hai and provinces have to follow the federal government because the federal civil service, the DMG has to rule all 5 provinces। To yaar khuda ke waste, that's an insoluble sum, pensions bhi uske sath linked hai, we've got these insoluble sums, aap jitna marzi resource allocation kar le, ye sums nahi solve ho sakte, ye sums sab bhi solve ho sakte jab hum wholesale reform kare। Okay ji, does the panel want to say anything in all this, jitne sawal aaye hain sab kuch? Or do we call it a day? Amir, quickly, now we should have 2 minutes each for the panel. Yeah, I think we should call it a day, but I think it's also, at least in my mind, clarifies one thing that we need to talk about this. I mean, this whole thing about saying it's political and let's not talk about it, I think is amorphous.
एंड आई थिंक भी अभी हमें करने की तो जरूरत है। देखिए सीधी सी बात जो आज की डिबेट में मैंने देखी है कि व्हेन यू गेट पीपल टॉकिंग, बहुत सी एक फंडामेंटल चीज साइज ऑफ गवर्नमेंट, और ये आपको पता है जावेद हसन, पता नहीं इफ ही इज लिसनिंग ही इज गोना किल मी फ्रॉम लंदन और सेंड अ मिसाइल और समथिंग, बट मैं फिर वहीं आता हूँ कि साइज ऑफ गवर्नमेंट पे कोई बात ही नहीं करता है। भाई आपने बेहूदा हद तक फेडरल गवर्नमेंट को बढ़ाया हुआ है, इसको छोटे करने की बहुत सख्त जरूरत है, नंबर वन। दूसरी हमने फुटप्रिंट ऑफ द गवर्नमेंट भी छापा है, ये ना कि बात नहीं करते, हम करते हैं यार। नहीं सर वो आप कर रहे हैं ना, लेकिन बट यू नो द थिंग इज, ये जो डिबेट और इसको पॉलिटिकल और इसको अलग रखना, आई थिंक दिस इज नॉट गोना हैपन। एंड आई थिंक आज हमने एक हतमी फैसला जो किया था कि इसमें पॉलिटिशियंस ना आए, आई थिंक पॉलिटिशियंस को आना चाहिए, क्योंकि हम कौन है पॉलिटिशियंस, हमारी वोट से पॉलिटिशियन आता है ना, तो वी आर द वॉइसेस जिनको रिप्रेजेंट करने हमने पॉलिटिशियन भेजा, नहीं तो हम पॉलिटिशियन हटा देते क्योंकि हमारा पॉलिटिकल सिस्टम ही इतना। एनीवेज आई डोंट वांट टू गो इनटू दिस। दूसरा जो पॉइंट सर आई वांट टू इज दैट यू नो टैक्स इज सो सिंपल, एक्चुअली आई डोंट इवन कॉल इट टैक्स, इट्स लाइक व्हेन यू कलेक्ट, कलेक्शन लेते हैं, चंदा लेते हैं, आई थिंक जमीयत डज अ ग्रेट जॉब ऑफ दिस, यू नो वो जिधर खर्च करते हैं, जिधर जमा करो उधर ही खर्च करो, तो आप इसको जो है आप जो लोकल टैक्सेस हैं लोकल को जमा करने दो, प्रोविंशियल काम है प्रोविंशियल करने दो, और फेडरेशन सिवाय सिक्योरिटी देने के और आपकी सिटीजनशिप करने के कोई और काम नहीं करना चाहिए। एंड आई थिंक ये हमने बहुत दफा बात की, आपको याद होगा नेशनल ग्रोथ फ्रेमवर्क में भी मैंने जाके वो पूछा था कि हर MPMN उठ के आता है कि मेरा एक स्टेशन, यू नो यू रिमेंबर शेख रशीद वाज अराउंड इन 2005 एज वेल, तो जी मुझे यहाँ स्टेशन खोल दे। भाई स्टेशन खोलना है उस पर पैसे लगते हैं, ट्रेन रोकनी पड़ती है, पैसे जाया होते हैं, वो काम फेडरेशन का PR बैठती जा रही है, लेकिन हमने जब कहा कि नहीं आप ये सारी पटरियां प्रोविंसेस को दे दें, प्रोविंसेस तैयार ही नहीं, भाई हमें तो एक सेंट्रल नेटवर्क चाहिए जो मेन लाइन और जो आर्मी की वो रखते हैं, बाकी आप ले लें, हमें क्या करने हैं, सारे आप इंजन भी लें, सब कुछ खुद चलाएं, डिस्कोस आई आल्सो एग्री विद दैट। सो एनीहाउ मैं आई विल स्टॉप इट, बट आई रियली थिंक दैट वी नीड टू हैव अ डिस्कशन, अ कंटिन्यूड डिस्कशन ऑन दिस विद द पॉलिटिशियंस अराउंड, बिकॉज दे नीड टू हियर अस आउट। थैंक यू जी। एनीबॉडी एल्स वांट्स टू से समथिंग? Yes, I think I reiterate the Dr. Adri's point that whether provincial government are willing to take these type of loss-making entities or not, this is a major point. Then the BASP, the social protection, basically it's like a political game among the federal and provincial government. And the second point is that the investment made by the provincial government over the last 10 years is very negligible, or even you can say that very low, as I was shown in my slide. To overcome these type of things, the federal government basically investing these things, but there should be need to rationalize, especially when the PISP is investing on the education sector and education is the prime responsibility of the provinces, then how they, what would be the mechanism to make sure that both government can make optimal. Hassan Khaver ya Ali Khazar ya Jawad sahab ji, Dr. sahab chale aap bol lijiye, fir main bolta hu, boliye jo bhi pehle bas sir baat ye karni hai ki dekhiye ye fir wo sari baat nahi hogi, bilkul property tax ki baat ho jaye, size of government ki baat ho jaye, reverse resource flow ki praj sahab ne baat ki, ye sari baatein aa jaake ye hai ki jo difficult decisions hain wo kaun lega। तो मेरा सिर्फ एक क्वेश्चन है जिसका आंसर तो शायद आज क्या कभी भी नहीं मिलेगा, हु विल बेल द कैट, बिल्ली के गले में घंटी कौन बांधेगा, कौन जो डिसीजन लेगा, और पॉलिटिशियंस को अगर आप एक्सक्लूड कर देंगे तो बिल्कुल ही फिर जो है ना बात नहीं हो सकेगी। बिल्कुल जी जी, मैं भी इधर से ही, बस आई विल टेक वन मिनट, मैं भी हसन खावर और डॉक्टर साहब आपकी बात से एग्री करूंगा और NFC से एक स्टेप पीछे लूंगा जो मैंने पहले बात की थी और आपने भी की, इट्स एन एलिटिस्ट इकोनॉमिक स्ट्रक्चर, और आज से नहीं है, ये 1947 से है, और इस एलीट में लेट्स बी फ्रैंक अबाउट इट, इस एलीट के कौन हिस्सा है, पाक फौज है, आपके एग्रीकल्चरिस्ट हैं, आपके लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरर्स हैं, आपके कैपिटल मार्केट्स वाले हैं, और आपके ये जो लैंडलॉर्ड्स हैं, यही लोग हैं जो पावर स्ट्रक्चर में हैं, यही लोग हैं जो लेजिस्लेशन बनाते हैं, और आज वो वक्त आ गया है, आई विल रीइटरेट माई सेल्फ कि वी हैव ऑलमोस्ट रीच्ड अ फिस्कल फेलियर स्टेट। आज इनको पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, इनको अपने एलीट इंटरेस्ट छोड़ने पड़ेंगे, आप आवाम से और टैक्स नहीं ले सकते, आप सही कह रहे हैं, ये टैक्स टू GDP चाहे 11% है या 14 है, ये 5-6 से तब बढ़ेगी कि जब इन सारे सेक्टर्स को मेन स्ट्रीम में आके अपना हिस्सा देना पड़ेगा। अच्छा जी, बलोच साहब आप कुछ कहेंगे? जी थैंक यू
बातें सब हो गई थी बिल्कुल एग्जैक्टली हम वही कह रहे थे। मसलन एचएससी की बात मेरे एक दोस्त ने की थी, मतलब एचएससी इस वक्त बलूचिस्तान में कोई 3.5% के हिसाब से दे रहा है, और अगर हम इस वक्त बेल आउट नहीं करते मतलब बलूचिस्तान को, मैं भी द फर्स्ट गवर्नमेंट होगा प्रोविंशियल गवर्नमेंट में, 2.3 बिलियन रुपीज हम अपने छोटे से बजट में, जो हमारा इतना ज्यादा नहीं है, लेकिन हम 2.3 बिलियन अपने यूनिवर्सिटीज को दे रहे हैं जिससे वो अपने एक्सपेंडिचर्स को मीट कर रहे हैं। दैट इज वाई कि हम ये कहते हैं कि फेडरल गवर्नमेंट अपना जो एक्सपेंडिचर साइड है उसको नीचे ले जाए और जितना रिसोर्सेज है उनको प्रोसेस के हवाले करते हैं, प्रोसेस ज़्यादा बेहतर तरीके से इसको चलाएंगे। और कैपेसिटी की बात है, बेशक मैं भी किसी स्टेज पर हम कह सकते हैं कैपेसिटी कम हो, लेकिन एट सम वन स्टेज कि जहाँ रियल टर्म्स में इम्प्लीमेंट हो रहे प्रोजेक्ट्स या काम हो रहे हैं तो वहाँ ही कैपेसिटी को बिल्ड करने और बेहतर तरीके से तरक्की हो सकती है। वेरी गुड जी, अली खदर, यू वांट टू से एनीथिंग? जी जी नदीम, बिल्कुल ये बात सही है। इस वक्त ये जो लोग कहते हैं कि जी ये डिस्कोर्स को उधर नहीं दे सकते, तो उसको कहने की मेरी बुनियादी वजह ये थी कि डिस्कोर्स को आप इस तरह दे सकते हैं क्योंकि डिस्कोर्स उधर बिजली दे रही है और वहां से जो रिकवरी नहीं हो रही है उसकी एक पॉलिटिकल एक पूरी एक वो एक लीड स्ट्रक्चर है और वो उसी लेवल पे जाके थर्ड टियर लेवल पे जाके ही ठीक होगा। तो ये सब स्टेप तो हमें लेना पड़ेगा वन वे दी अदर। और बाकी ये बात है कि जो बहुल बेल्दकैट जी हसान की बात जो है ये है कि मतलब यही नहीं करेंगे तो वो व्हेन वी रियलाइज कि ये पाए इतना श्रिंक हो जाएगा कि इट्स अ बैटल फील्ड फॉर दैट एलीट। द प्रॉब्लम इज कि उस एलीट का एक पाव पाकिस्तान में है, एक पाव पाकिस्तान से बाहर। सो दैट्स इट्स अ मच कॉम्प्लिकेटेड इशू अनलेस दोस पीपल हु आर सफरिंग एंड हु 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 यू नो वो वॉइस नहीं क्रिएट होगी, वो मिडिल क्लास वो और वो वाइप आउट होते जाए। इट्स अ कॉम्प्लेक्स सिचुएशन। फ्रेंकली स्पीकिंग ये जो होलसेल रिफॉर्म जो आप बात कर रहे हैं और ये जो गवर्नेंस का इशू जो बात कर रहे हैं, इट्स इजीयर सेड देन डन हाउ टू सॉल्व इट। आई मीन आई डोंट सी सो मच दैट अनलेस के कुछ हमारे यहाँ कोई मिरेकुलस कोई इकोनॉमी के अंदर इंजेक्शन आ जाए पैसे की, वो कहीं से भी आ जाए, बाहर से एक्सपैक्ट से आ जाए, या आपको कोई आप जो मुख्तलिफ तरह के एसेट्स दे रहे हैं इस वक्त, आप किसी को एयरपोर्ट दे रहे हैं, किसी को लैंड दे रहे हैं, किसी को कुछ दे रहे हैं, बनाओ इस पे आके किसी को ये कर ले तो ये इकोनॉमी चल जाए और उनके रेंटर से हमारे रेंट भी निकलते रहे और कुछ लोगों को मिलता रहे। अगर आप ideas lead human society, अगर आप sapiens पढ़े, कोई नई किताब पढ़े, कोई history पढ़े, it's ideas that lead the world. It's Spartacus who had a dream of creating slavery, or you know, various thinkers, Martin Luther King or whatever, who changed the world. Hamare mulk mein, the reason we keep losing is because we have no ideas. We were hanging around on the sidelines when these politicians were making a mess with the 18th Amendment. I think the reason for doing these webinars, etc., is we must take charge of the debate and conduct the debate, and if we develop good ideas, Hassan, they'll get to the people who want to do things. Even our people have listened. Trade liberalization happened because people at PID and various places started arguing for that. 22 families, Mahbub Ullah developed the idea at PID. It created a change. So change happens when you have ideas. We have abdicated this responsibility to donors. That's why we are in this mess. अगर हम अपनी डिबेट खुद करेंगे, खुद अपने आइडियाज प्रोड्यूस करेंगे, मे बी विल गेट फर्दर। माय रिक्वेस्ट टू यू इज एनएफसी इज अ बाय प्रोडक्ट ऑफ कीपिंग द कॉलोनियल सिस्टम इंटैक्ट। कॉलोनियल सिस्टम अगर आप चेंज करें, इट्स नॉट द एलीट, इट्स अ कॉलोनियल सिस्टम। हम एलीट को ब्लेम करते हैं, बट इट्स द कॉलोनियल सिस्टम दैट इट्स फॉल्ट, दैट वॉन्ट्स टू कीप हाफ द प्रॉपर्टी फॉर देयर यशी एंड टैक्स द अदर हाफ। That is not going to work, and we have to begin to think clearly on this new system that we have to create, where you don't give one wage increase across the whole country, where you don't have one pension system across the whole country, because that's a path to disaster. Usko change kiye bagair agar aap baat kari ja rahe hain sirf ki resource allocation kare, we are setting ourselves up for a failure. But thank you very much, good debate, Amir. We'll continue this further. We shall see. We shall talk about it, how to take it further. I invite all of you. Bring your ideas to PID. Let's start a debate. Let's stop worrying about
who is going to bell the cat. That's not our problem. Our problem is thinking of ideas. And now, as to politicians, I'm happy for them to come and join us. But I don't think we need to repeat Hamid Mir. They've got enough time on Hamid Mir. They're on TV already. उनको वहां हम सुन लेंगे, वो हमें यहाँ के सुने. अब मसला ये है ना, डीएमजी ना पॉलिटिशियन, वो हमें सुनना तो चाहता नहीं, वो सुनाने चाहती. अब ये हमें इक्वेशन चेंज करनी है. आप उनको कहें भाई आके सुन तो ले ना, आके बात तो करें, डिबेट तो हमारे साथ करें, हम भी ह्यूमन बींग्स हैं. जैसे वो ब्लैक लाइव्स मैटर कहते हैं ना, मैं कहता हूँ हमें एक मुहिम चलानी चाहिए, इंटेलेक्चुअल्स ऑल्सो मैटर, क्योंकि आइडियाज ऑल्सो मैटर. जहाँ ये लोग कहते हैं हमने अपने दफ्तरों में सब कुछ डिसाइड करना है, मीटिंग मीटिंग में हमने आपके साथ बात नहीं करनी, ये हमें चेंज करना. Thank you, folks. Wonderful discussion on further again. Thank you. All the best. Thanks all for coming. Bye-bye.